السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، آج ہمارے پاس زكاة الفطر، جس کو صدقۃ الفطر بھی کہا جاتا ہے، اس کے کچھ احکام اور مسائل ہیں. انشاءاللہ ان کو پڑھنے کے بعد ہم کتاب الزکات اور کتاب صدقۃ الفطر یا زکاۃ الفطر کی احادیث انشاءاللہ کتاب سے ہم پڑھیں گے. سب سے پہلے حسب روایت ہم اس کی ڈیفینیشن اور تعریف پڑھتے ہیں، اس کے بعد اس کا حکم اور اس کے دیگر مسائل کی طرف ہم چلیں گے. یہاں ہمارے پاس اس زکات فطر کے اندر یا زکاۃ الفطر کے اندر دو جملے ہیں یا دو آپ سمجھ لیں کہ الفاظ ہیں. ایک ہے زکات اور دوسرا ہے فطر، اور یہ اضافت ہے زکات کی فطر کی طرف. اور فطر جو ہے یہ وقت ہے، یعنی رمضان کے مکمل ہونے کا وقت، اس پر جو زکات، یعنی اس وقت کے رمضان کے ختم ہونے اور شوال کے وقت کے داخل ہونے پر جو زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے، اس کو زکوٰۃ فطر کہتے ہیں. فطر افطار سے ہے، اور چونکہ رمضان جب مکمل ہوتا ہے تو تب اس کا وقت ہے، تو اس وجہ سے اسے زکوٰۃ فطر. تو اس میں اضافت جو ہے وہ وقت کی طرف ہے. ہم نے پہلے بھی کئی دفعہ پڑھا ہے کہ بسا اوقات جو ہے وہ اضافت کسی چیز کی وقت کی طرف ہوتی ہے، کبھی صفت کی طرف ہوتی ہے، کبھی جو ہے وہ سبب کی طرف ہوتی ہے، اور کبھی کسی اور چیز کی طرف بھی اضافت جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. تو یہاں زکوٰۃ کی جو اضافت ہے یہ وقت کی طرف ہے، یعنی ایسی زکوٰۃ جو رمضان کے مکمل ہوتے ہی واجب ہو جائے، جو رمضان کے مکمل ہوتے ہی ہر مسلمان پر واجب ہو جاتی ہے. تو شرعی اعتبار سے ہم اس کی ڈیفینیشن جو کریں گے وہ ایسی ہونی چاہیے کہ اس کے اندر کوئی دوسری چیز شامل نہ ہو، صدقات وغیرہ اور زکوٰۃ وغیرہ. تو وہ طے شدہ صدقہ جو عید الفطر سے قبل ہر مسلمان کی طرف سے خاص طبقے کے لوگوں کو دیا جاتا ہے، ایک تو اس کا مطلب یہ کہ طے شدہ ہے، شریعت میں اس کی حد بندی موجود ہے، تعین ہے، اور دوسرا عید الفطر سے پہلے پہلے اس کو ادا کرنا ہے، اور یہ ہر مسلمان پر فرض ہے. یہ زکوٰۃ کی طرح اس کا کوئی نصاب نہیں ہے خاص کہ جو ہے وہ اس کے لیے اتنا مال ہو اور پھر اتنے جو ہے وہ وقت اس کو گزر چکا ہو تو پھر اس پر جو ہے وہ صدقۃ الفطر ہے، ایسا نہیں، بلکہ یہ ہر مسلمان پر، آگے ہم اس کی وضاحت کریں گے کہ کون سے مسلمان پر یہ فرض ہے جو فقیر اور محتاج نہ ہو، یا اس کے اندر مال کا ایک مخصوص حد تک پہنچنے کی کوئی شرط نہیں، حتیٰ کہ جس کے پاس اپنی ضرورت سے زائد مال ہے وہ صدقۃ الفطر جو ہے وہ ادا کرے گا، جتنا بھی اس کے پاس ضرورت سے زائد مال ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ زکوٰۃ فطر جو ہے، صدقۃ الفطر جسے کہتے ہیں، ہمارے ہاں اس کو فطرانہ بولتے ہیں، یہ خاص طبقے کو دیا جائے گا، ہر ایک کو دینا یہ جائز نہیں. جیسے زکوٰۃ کے لیے مخصوص لوگ ہیں، ایسے ہی اس کے لیے بھی مخصوص لوگ ہیں. البتہ یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ کیا صدقہ فطر کے اندر یا زکوٰۃ فطر کے اندر زکوٰۃ کے باقی مصارف کو مد نظر رکھا جائے گا، یا کہ اس میں سے صرف جو پہلے دو ہیں انما الصدقات للفقراء والمساکین، یا ان دونوں کو دیا جائے گا، یہ مسئلہ آگے انشاءاللہ آ رہا ہے، اس کو ہم پڑھیں گے. زکوٰۃ فطر کا حکم کیا ہے؟ زکوٰۃ فطر کا حکم یہ ہے کہ یہ ہر مسلمانوں میں سے ہر فرد پر، وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، مذکر ہو، مؤنث ہو، آزاد ہو، غلام ہو، ہر ایک پر یہ واجب ہے. البتہ یہ ایک الگ بات ہے کہ جو غلام ہے اس کی زکوٰۃ اس کا آقا دے گا، جو غلام ہے اس کی زکوٰۃ جو ہے، یعنی زکوٰۃ فطر، وہ اس کا آقا اور اس کا سید جو ہے وہ دے گا. باقی ہر انسان پر یہ زکوٰۃ جو ہے، یعنی زکوٰۃ فطر اور صدقہ فطر جو ہے، یہ واجب ہے. جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث ہے، یہ جو احادیث ہم یہاں پڑھیں گے ان کو ہم دوبارہ وہاں نہیں پڑھیں گے، اس وجہ سے میں ساتھ ساتھ ان کی وضاحت جو ہے وہ کرتا چلا جاؤں گا. ہم وہاں دوبارہ جب احادیث پڑھیں گے تو ان کو دوبارہ نہیں پڑھیں گے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے، قالا فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرض کیا، فرض یفرض فرضن سے یہ فرض فعل ماضی ہے، فرض کیا رسول اللہ، یہ فائل ہے رسول اللہ مضاف اور اللہ مضاف الیہ، فرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطری،
ज़कात फितर कितनी सा मिन तमरिन औ सा मिन शायरिन, एक सा खजूरों से, एक सा या एक सा जौ से, अलल अब्दी शायर कहते हैं जौ को और तम्र खजूर को कहते हैं, औ सा मिन शायरिन या एक सा जो है वो जौ से, अलल अब्दी वल हुर्री वल ज़करी वल उन्था, अल अब्द जो है गुलाम को कहते हैं, अल हुर आजाद को कहते हैं, ज़कर मुज़क्कर को, वल उन्था और मुअन्नस, असगीर वल कबीर छोटे पर, वसगीरी वल कबीरी चूंकि पीछे जो है वो अला आ चुका है, अला हरफ़े जर है लिहाजा सबको मजरूर पड़ेंगे जितने भी आगे वाव के साथ आएंगे क्योंकि इनका आतब अलल अब्द पर है। तो वसगीरी वल कबीरी मिनल मुस्लिमीना छोटे बड़े पर मुसलमानों में से, वह अमर अबीहा और हुक्म दिया इसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने, अंतु अद्दा ये अद्दा युद्दी से ये मजहूल का सीगा है ये कि अदा की जाए ये ज़कात, कबला खुरूज नासी इलस्सलाह लोगों के ईदगाह की तरफ या नमाज ईद की तरफ जाने से पहले पहले, नमाज ईद की तरफ जाने से पहले पहले ये ज़कात फितर जो है ये सदकातुल फितर इसको अदा किया जाएगा। और ये सही हैन की बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है। हिकमत क्या है ज़कात फितर के अंदर, सदका फितर क्यों रखा गया है, इसमें हिकमत क्या है, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने खुद बयान की है जैसा कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा मुफस्सिरुल कुरान खबरुल उम्मा उनसे ये रिवायत है सुनन नबी दाऊद इब्ने माजा में हसन दर्जे की रिवायत है, फरमाते हैं फ़रज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कात अलफितरी, फ़र्ज़ किया रसूलुल्लाह सल्लम ने। तो यहाँ फ़र्ज़ करने से मुराद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम शारे नहीं है, शारे अल्लाह ताला है, लेकिन फ़रज़ रसूलुल्लाह का मतलब रसूलुल्लाह सल्लम ने अल्लाह के हुक्म से उसकी फ़र्ज़ियत का ऐलान किया, ये असल मकसूद है। ये मतलब नहीं कि अल्लाह के रसूल अपनी तरफ से कुछ ये फ़र्ज़ कर सकते हैं या अपनी तरफ से कुछ चीज़ हलाल कर लें या हराम कर लें, रसूल को भी इजाज़त नहीं है कि वो अपनी तरफ से किसी चीज़ को हलाल करे या हराम करे, वो भी अल्लाह ताला की तरफ से अल्लाह के हुक्म के ताबे होकर वो ऐलान करता है। बिल्कुल ऐसे जैसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की हुरमत का ऐलान किया, मैं मदीना की हुरमत का ऐलान करता हूँ, जैसे मक्का के अंदर जो है वो शिकार करना जायज़ नहीं है और मक्का फलां पहाड़ से लेकर फलां पहाड़ तक जो है वो हुदूद हरम है, ऐसे मैं भी मदीना की हुरमत का ऐलान करता हूँ कि मदीना भी मा बैन आयर इला सौर ईर पहाड़ से लेकर या आयर पहाड़ से लेकर सौर पहाड़ तक ये हरम है, इसके अंदर जो है ना जानवरों का शिकार किया जाएगा, ना इसके अंदर गिरी पड़ी चीज़ उठाई जाएगी, वगैरह वगैरह दीगर जो अहकाम हैं हुदूद हरम के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किए। तो वहाँ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का ये बयान करना कि जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हरम करार दिया ऐसे में मदीना को, मतलब अल्लाह के हुक्म से ऐलान किया है अम्बिया ने, हुक्म देने वाला अल्लाह ताला है, तो यहाँ भी यही मुराद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज किया मतलब अल्लाह के हुक्म से ज़कात अलफितरी सदका फितर को, तोहरा तलिसाइमी पाकिजगी के लिए, तोहरा कहते हैं पाकिजगी का जरिया, ये मतलब तहारत के लिए है, मस्तर है ताहुरा यथुरु से, और तोहरतन मतलब तहारत के लिए, किसके लिए, लिसाइमी रोज़ेदार की तहारत के लिए, किन चीज़ों से, मिन लगवी लगव बातों से, वर रफसी और फहश गोई से, व तोहमतन ये ताइमा यत आमु से, तोहमतन और खुराक खाना और खुराक का जरिया बनाने के लिए, लिल मसाकीन जो मसाकीन लोग हैं उनके लिए। तो यहाँ एक तो मनफत और एक फ़ायदा उसका ताल्लुक रोज़ेदार के साथ है जो ज़कात फितर देने वाला है उसके साथ है, और दूसरे का ताल्लुक जो है वो ज़कात लेने वाले के साथ है। तो दो हिकमतें हैं, एक तो ये है कि ये रोज़ेदार से अगर कोई लगम बात हो जाती है रोज़े की हालत में, कोई फहश गोई हो जाती है, गाली गलौज किसी को दे बैठता है, तो उसके लिए कफारा बन जाता है। तो इससे ये भी पता चलता है कि जब ये रोज़ेदार की फहश गोई और उसकी लगम बातों का कफारा है तो ये आखिर में दिया जाएगा ना कि पहले दिया जाएगा। इस वजह से कुछ लोग जो है वो शुरू रमज़ान में निकालना शुरू कर देते हैं, ये सही नहीं है, मुनासिब नहीं, क्योंकि ये रोज़ों के अंदर कमी कोताही का कफारा है, जो इंसान से कमी बेशी हो जाती है, वो लगव बात हो जाती है, कोई फजूल बात हो जाती है, किसी को इंसान कोई गाली निकाल बैठता है, ये उसके लिए रोज़े में जिसका के मोमिन के रोज़े में रोज़े के अजर में से कमी ना हो उसके लिए रखा गया। तो ये साफ जाहिर है कि अब एक बंदा जो है वो कसम उसने अभी उठाई नहीं, पहले कसम का कफारा देने लग जाए और कह के मैं चूंकि कसम उठानी है और फिर मैंने उसको तोड़ना है इस वजह से मैं अभी उसका कफारा दे रहा हूँ, या इसी तरह दीगर जो कफारात हैं इस्लाम के अंदर
कफारे हैं। अब इंसान पहले कफारा दे ले, बाद में वो काम कर ले, कह के मैंने कफारा तो दे दिया, ऐसे नहीं कफारा होता कि आदमी पहले कफारा दे और बाद में गुनाह करे, ऐसा नहीं होता। तो इसी तरह बिल्कुल ये है कि अलबत्ता बात सहाबा इकराम से आता है कि वो कहते हैं कि हम दो दिन पहले यानी रमजान खत्म होने से निकाल लेते थे, लेकिन बिल्कुल शुरू में निकालना शुरू कर देना मेरे ख्याल में ये अगर हराम नहीं तो कम अज कम मकरूह है, कम अज कम जो है वो मकरूह के दर्जे तक है। क्योंकि हदीस के अंदर जो इल्लत और रीजन और वजह बयान की गई है वो ये है कि वो रोजे के अंदर अगर कमी कुताही हो जाती है तो उसका कफारा है, वो आखिर में होता है ना कि पहले होता है। वतौमतन लिल मसाकीन, और मसाकीन के लिए बाज हदीस के अंदर आता है, हम पढ़ेंगे किताब के अंदर हदीस के, अगरचे हदीस में कलाम है उसमें ये है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ताकि जो लोग फकीर और मोहताज हैं उनको ईद वाले दिन कम अज कम लोगों के घरों में चक्कर ना लगाना पड़े और लोगों से जाके ना मांगना पड़े, ताकि वो मांगने से और लोगों के घरों में जो उनका सवाल करने की आदत है वो कम अज़ कम ईद वाले दिन तो ना करें। ये हदीस अगरचे उसमें कलाम है इंशाल्लाह मज़ाद करेंगे, लेकिन ये हदीस मौजूद है। तो ज़कात फितर जो है इसकी यहाँ हिकमत बयान की गई है, एक का ताल्लुक रोज़ेदार के साथ है और दूसरे का ताल्लुक मसाकीन के साथ है कि ये उनके लिए खुराक का जरिया बन जाए, कम अज़ कम ईद के दिन खुशी के अंदर वो शामिल हो सके। ज़कात फितर कौन निकालेगा या अदा करेगा? तो ज़कात की अदायगी घर के सरपरस्त पर है कि वो अपनी और अपने मतहत लोगों की ज़कात फितर अदा करे। जब उसके पास उसकी और उसके अहल खाना की ज़रूरियात से ज़ायद माल हो, और अगर उसकी अपने घर की ज़रूरत ही पूरी नहीं होती तो फिर वो ज़कात फितर अदा नहीं करेगा, फिर वो ज़कात फितर अदा नहीं करेगा। हम यहाँ ज़रूरियात की बात कर रहे हैं कि उसकी जो इंतहाई ज़रूरी चीज़ें हैं, ज़रूरी काम है, अगर वो नहीं पूरे हो रहे तो फिर उस पर लाजिम नहीं है कि वो ज़कात फितर जो है वो अपनी ज़रूरियात को छोड़कर साफ जा रहे कि ज़कात फितर जिनको दी जा रही है उनको भी इसी वजह से दी जा रही है कि अपनी ज़रूरियात को पूरा करें। अगर देने वाले नहीं मोहताज हो जाना है तो फिर इससे बेहतर है कि वो ना अदा करें। क्या बीवी पर ज़कात फितर की अदायगी वाजिब है? बाद उलमा ने कहा है कि जब उसके पास माल हो तो उस पर शोहर और बच्चों की तरफ से ज़कात फितर देना वाजिब है। जमहूर उलमा का कहना ये है या कहना है कि सिर्फ शोहर पर अदायगी लाजिम है, बीवी पर नहीं, क्योंकि बीवी तो खुद अपना नानो नफका शोहर से वसूल करती है। अलामा इब्ने उसैमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं लेकिन अगर बीवी अदा कर दे तो इसमें कोई हर्ज नहीं। इस तरह बेटों में से अगर कोई जो है वो कारोबार करने वाला हो, अच्छा जो है वो खाने पीने वाला हो, साहिब असीयत हो, तो जायज़ है कि वो अपनी और अपने वालिदैन या घर के सरबरा की जो है वो ज़कात अदा कर दे तो ज़कात अदा हो जाएगी। घर का कोई भी फर्द अगर अदा कर देता है, लेकिन यहाँ बात जिम्मेदारी की है कि असल जिम्मेदारी ये किसकी बनती है। तो शरअन शरी एतबार से असल ये जिम्मेदारी घर के सरबरा और घर के सरपरस्त की है कि वो जो है वो ज़कात निकाले। इस वजह से बीवी घर की सरबरा नहीं होती, बीवी या बच्चों की माँ जो है वो घर की सरबरा नहीं है। उस सूरत में है कि जब उसका शौहर ना हो और उसके बच्चे जो हैं वो छोटे हों और उस पर उसके पास माल हो तो उस सूरत में वो निकालेगी, लेकिन जब शौहर उसका जिंदा है, सरबरा घर का मौजूद है, तो असल वो जिम्मेदार है। बीवी तो खुद अपना नानो नफका शौहर से लेती है तो उस पर कैसे लागू हो सकता है? अलबत्ता अगर वो साहिब हैसियत है, शौहर गरीब है, तो इस सूरत के अंदर उसको चाहिए कि वो घर वालों की तरफ से अदा करे, लेकिन लाजिम नहीं है। क्या जनीन वो बच्चा जो माँ के पेट में है उस पर भी ज़कात फितर है? राज्य यही है कि उस पर ज़कात फितर नहीं है। हाँ, यहाँ बड़ा अहम मसला है कि अगर वो शवाल का चांद नजर आने से कबल पैदा हो गया अगरचे चंद मिनट पहले ही क्यों ना पैदा हुआ हो तो उसकी तरफ से सदका फितर निकाला जाएगा, क्योंकि हदीस के अंदर छोटा बड़ा हर एक पर है। तो साफ जहर है कि अब छोटे ने रोजा तो नहीं रखा तो उसकी तरफ से कैसे है? उसकी तरफ से ही कि उसके घर वालों का, वालिदैन का और जो दीगर अफराद है उनका कफारा अदा हो जाएगा और अजर उनको मिल जाएगा। ये असल मकसूद है, और मकसद ये है कि एक मिलकर जो है वो ज्यादा लोग अगर निकालेंगे तो जिसको देंगे उसका फायदा हो जाएगा, ये असल मकसूद है। और कई हिकमतें हैं जो हम नहीं जानते, अल्लाह ताला ज्यादा बेहतर जानता है कि उसके अंदर वो क्या हिकमतें हैं जिसने ये हुक्म जारी फरमाया है। तो लिहाजा ये एक मसला है कि अगर बच्चा सूरज गुरूब होने से पहले आखिरी रमजान को 29 का हो या 30 का हो, अगर एक बच्चा सूरज गुरूब होने से पहले अगर पैदा हो जाता है, चाहे चंद मिनट पहले पैदा हो जाए, तो उसकी तरफ से भी सदका फितर और ज़कात फितर जो है वो निकाली जाएगी। यही राज मौकफ है। अलबत्ता ये है कि अगर माँ के पेट के अंदर है तो वो उस बच्चे की ज़कात नहीं निकाली जाएगी। क्या ज़कात फितर के वजूब के लिए कोई खास निसाब है? नहीं,
बल्कि हर वो मुसलमान जिसके पास अपनी खुराक और जरूरियात से जायद माल होगा वो ज़कात फितर अदा करेगा। इसके लिए कोई खास निसाब नहीं कि कोई 4 लाख का मालिक हो, 3 लाख का हो, या 5 लाख का हो, या इतने का, जैसे ज़कात के अंदर निसाब है, ऐसा नहीं। कोई भी शख्स मुसलमान जिसके पास जरूरत से जायद माल है वो ज़कात अदा करेगा, और अगर किसी की जरूरियात अपनी पूरी नहीं हो रही तो उस पर ज़कात लाजिम नहीं। सदका फितर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। ज़कात फितर की मकदार क्या है? जैसा कि हम पीछे अब्दुल्लाह इब्ने उमर की हदीस के अंदर पढ़ चुके हैं कि हर फर्द की तरफ से अहले बलद की खुराक में एक सा दिया जाएगा। जो भी अहले इलाका की खुराक है, वो चावल है तो चावल, वो गंदम है तो गंदम। ये हर इलाके में देखा जाता है कि ज़्यादा चीज़ें क्या इस्तेमाल होती हैं। अगर कहीं गंदम ज़्यादा इस्तेमाल होती है, आटा वगैरह, तो वो दिया जाएगा। अगर चावल किसी इलाके में ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं तो चावल दिए जाएंगे। और अगर खजूर ज़्यादा इस्तेमाल होती, चूँकि नबी करीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर अरब के यहाँ खजूर ज़्यादा इस्तेमाल होती थी, वो खजूर अदा करते थे, गंदम भी दे लेते थे, जौ भी दे देते थे, जैसा कि हदीस पीछे गुजर चुकी है और आगे भी हदीस आ रही है। तो एक सा दिया जाएगा, और एक सा का वजन अजनास के एतबार से मुख्तलिफ होता है। सा आपने देखा था, मैंने आप लोगों को दिखाया है, ऐसे ही है, आपको याद है सा और मुद देखा था आपने? जी जी सर, आपने बतन दिखाया था, आपने कहा था कि इसकी सनद है, बिल्कुल। तो आप लोगों ने सा देखा है, वो एक सा जो है वो निकाला जाता है, और मैंने तब भी बताया था कि ये एक सा जो है इसमें अजनास जब डालते हैं तो उसकी मकदार वजन के एतबार से कम ज्यादा हो जाती है, क्योंकि कुछ चीजें ज्यादा ठोस होती हैं, कुछ माया होती हैं, कुछ किस तरह की होती है। अब खजूर जो है वो सा के अंदर उसका वजन और होगा, गंदम चूंकि बारीक होती है वो ज्यादा, मतलब कि उसका वजन और होगा। इसी तरह अगर आप चावल डालते हैं तो उसका वजन, तो ये जिन्स के एतबार से वजन बदलता रहता है। तो अफजल ये है कि इंसान के पास अगर पैमाना है तो इंसान वो पैमाना दे दे, या फिर उलमा ने जिन चीजों का वजन किया है उन चीजों के हिसाब से वो दे दे, वो चीजें निकाल दे जिनका वजन किया हुआ है। बाकी ये मैं आपको बता दूं कि ये किशमिश अगर आप देते हैं, या आप चावल देते हैं, या आप खजूर देते हैं, या आप गंदम देते हैं, या जौ देते हैं, हर एक का वजन अलग होगा, सेम वजन नहीं हो सकता, क्योंकि ये शरीयत की आप देखें कि आप देख लें कि इसके अंदर, इस हुक्म के अंदर कैसी दूरअंदेशी है। क्योंकि वजन जो है, वजन के अंदर, उस दौर के अंदर तो वजन होता नहीं था कि 1 किलो है, 2 किलो है, 3 किलो है, तो मापने के पैमाने ही होते थे। तो इस वजह से वो पैमाना दे दिया गया कि इस पैमाने के मुताबिक तुम जो है वो चीज़ को माप कर दे दो। अब दूसरा मसला ये है कि अगर एक, हर जगह तो पैमाना मुयसर नहीं होता, मसलन सा है तो हर जगह सा तो मुयसर नहीं होता, तो फिर शरीयत के अंदर वुसत है, और वुसत ये है कि साफ जाहिर है कि जो बंदा 2.25 किलो या 2.5 किलो निकाल सकता है तो वो एहतियातन थोड़ा ज़्यादा निकाल दे, वो एहतियातन थोड़ा ज़्यादा निकाल दे, बजाय इसके कम निकालने के थोड़ा ज़्यादा निकाल दे। तो इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं इख्तिलाफ से बचने के लिए। तो मसलन चावल से बरे सा का वजन वो नहीं होगा जो गंदम या जौ से बरे सा का होता है, इसी तरह खजूर से बरे सा का वजन वो नहीं होगा जो दीगर अजनास का होता है। इसलिए बाद उलमा ने बाज अजनास की हदबंदी की है। मसलन चावल से बरा एक सा तकरीबन 2.3 किलोग्राम होता है, चावल से बरा एक सा तकरीबन 2.3 किलोग्राम ये होता है, यानी मतलब ये है कि 2.5 किलो से कुछ कम, 2.5 किलो से कुछ कम बनता है। 2.3 का मतलब ये है कि 2 किलो से 3 पॉइंट ऊपर है, 5 नहीं 5 हो तो इसका मतलब आधा किलो होगा, लेकिन 3 पॉइंट मतलब ये है कि ये कोई आप समझ लें कि आधे किलो के अंदर जो है वो 500 ग्राम होता है, तो ये 500 ग्राम से कुछ आप समझ लें 400 ग्राम या इसके करीब करीब बनता है। तो बहरहाल वही आदमी अगर, अब ये 3 पॉइंट है तो आदमी 5 कर दे, बजाय इसके कि पूरा पूरा 3 निकालने के वो 5 पॉइंट कर दे। इस वजह सऊदी अरब के अंदर जो लोग रहते हैं या जो लोग गए हैं वो ज़्यादा जानते हैं कि उन्होंने 3 किलो के थैले बनाए होते हैं, उन्होंने 3-3 किलो के जो है वो थैले बनाए होते हैं चावल के। आप जब अगर जाएँ, जो ही रमज़ान शुरू होता है, आखिरी अशरा या दूसरा अशरा शुरू होता है, तो वो रोडों पर लेके बैठ जाते हैं, बेचने वाले रोडों पर। लेकिन हमने वहाँ बड़ी एक अजीब हमने एक हरकत देखी, बाज वहाँ जो अजनबी लोग हैं उनकी तरफ से, खुसूसन जो अफ्रीका के ममालिक से या सूडान इस तरह के इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं, वो क्या करते हैं, बेचने वाले बैठे होते हैं साथ ही लेने वाले बैठे होते हैं। आप अगर गए हैं, आपने 2-3-4 थैले जितने आपके अफराद हैं वो आपने लिए हैं, तो वो लेने वाले भी आ जाते हैं। अच्छा, फिर वहाँ काम क्या चलता है कि वो लेने वाले भी आ जाते हैं, अब वो लेकर आपसे फिर दोबारा उनको बेच देते हैं कम कीमत पर, या हो सकता है कि वो बेचने वाले उनके बंदे ही हों,
बेचने वाले उनके बंदे हों, वो आपने उनसे खरीदे, लेने वाले आ जाते हैं, हमें दे दो जी, उधर से आ गए, इधर से आ गए, उनको आपने दिया, थोड़ी देर के बाद वही उठा के वापस कर देते हैं। अब वो पता नहीं उनको बेचते हैं या वो उनके अपने बंदे होते हैं, बस औकात उनके अपने बंदे होते हैं, बस औकात उनको बेच देते हैं वो, तो ये सिलसिला उनका चलता रहता है, ये सिलसिला उनका चलता रहता है। तो इस वजह से अगर कोई आप में से कोई लोग वहां अगर हैं या जाते आते हैं, तो उनके लिए नसीहत है कि वो ये है कि वो ऐसे लोगों को ना दें जो भाग के आते हैं और लेके फिर दोबारा उनको दे देते हैं, उससे बेहतर है कि इस तरह हकदारों तक नहीं पहुंचता। उसमें वहां सऊदी अरब के अंदर बकायदा जो है वो इदारे हैं, सऊदी अरब के अंदर बकायदा इदारे हैं, जैसा कि इदारा मुस्तौदा अल खैरी है, इसके अलावा कई और बकायदा उनके ऑफिस हैं जगह जगह, और वो वसूल करते हैं ज़कात फितर, और वो हकदारों तक पहुंचाते हैं। उनके पास लिस्ट है, उनके पास राबता नंबर है, घरों के नंबर हैं, लोगों के फ़ोन नंबर हैं, सब कुछ हैं, और वो ये कहते हैं कि हम ईद से पहले पहले मतलब ये सारी चीज़ें जो हैं उन तक पहुंचाते हैं। अगर ना भी पहुंचाएं तो आपकी तरफ से जब आपने उनको अदा कर दिया उस कंपनी को या उस इदारे को या उस तंजीम को, तो आगे वो जिस वक्त भी अदा करें, ये आपका उन फुकरा और मसाकीन के हक में ये अदायगी हो चुकी है। वो जब भी उसको अदा करें, वो फौरन ईद के बाद अदा कर दें, ईद से पहले अदा कर दें, या जब भी अदा कर दें, आपकी तरफ से वो अदा हो चुका। जब इदारे के आपने रसीद ले ली और आपने वो पेमेंट, वो जो गल्ला है या जो जिन से आपने दे दी है, तो आपकी तरफ से अदा हो गया, जैसे आगे इसकी हम वजात करेंगे। और खजूर से भरा एक साथ तकरीबन 3 किलोग्राम होता है किशमिश से, और खजूर का भी आगे कई कई क्वालिटीज हैं, कोई कुछ ताज़ा होती है, कुछ खुश्क होती है, खुश्क की भी आगे कई कैटेगरीज हैं। अब अजवा खजूर का वजन एक आम नॉर्मल खजूर से थोड़ा कम होता है, इस तरह बाज़ खजूरों का वजन ज़्यादा होता है, बाज़ का कम होता है, तो ये तो क्वालिटी के एतबार से है। किशमिश से भरा एक साथ तकरीबन 1.6 किलोग्राम होता है, 1.6 यानी 1.5 किलो से कुछ ज़्यादा, 1.5 किलो से कुछ ज़्यादा होता है। तो अब आप देखें कि अगर हम खास कर दें कि जी 3 किलो ही है या 2.25 किलो ही है, तो देख लें आप कितना फर्क पड़ा हुआ है, कहाँ 2.3 है और फिर 3 किलो है और फिर आगे 1.6 है, यानी 1 किलो से 1.5 किलो से कुछ ज्यादा, कुछ पॉइंट ऊपर है, कुछ ग्राम ऊपर है। तो ये एक सब के अंदर अगर बना दिया जाता तो ये मुश्किल था, इस वजह से एक पैमाना बता दिया कि इस पैमाने से आप जो देना चाहो माफ कर चुप करके अदा करके दे दो। और अगर इनके अलावा किसी जिन्स को बतौर ज़कात फितर देना चाहे तो उसके दो तरीके, नंबर एक, पहला तरीका एक सा हो तो एक सा भर के दे दे, अगर दूसरा तरीका ये कि अगर सा ना हो तो दरमियाने आदमी के दोनों हाथों के चिल्लू के बराबर 4 बार यानी 4 मुद वो जिन्स अदा करे, ये वाला चिल्लू जो होता है ऐसे करके भर के देना, दरमियाने कद का आदमी जो होता है उसका तकरीबन एक चिल्लू अगर अच्छी तरह भरा हो तो ये एक मुद बनता है, और 4 मुद हों तो एक सा बनता है। तो वो इस तरह करके 4 दफा भर के, 4 दफा भर के जो है वो दे दे तो ये एक सा बन जाएगा, ये एक जो है वो सा बन जाएगा। अगर ये भी एक तरीका है, अगर किसी के पास सा नहीं है तो इस तरह अगर देना चाहता है तो इस तरह करके वो दे दे, लेकिन ये ना हो कि जानबूझ के जब वो चिल्लू भरने लगे तो चिल्लू छोटा भरे, ऐसा नहीं है, फुल भरा होना चाहिए, 4 दफा करेगा तो एक सा बनेगा। या फिर एहतियात का पहलू यही है कि 2.5 किलोग्राम से 3 किलोग्राम तक कोई भी जिन्स जो है वो दे दे, मतलब जिन्स की हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर वो किशमिश वगैरह वो नहीं आएगी, क्योंकि उनका वजन तो सारे जानते हैं कि उसका वजन जो है वो मतलब कि 1 किलो 1.5 किलो तक ही सा फुल हो जाता है, क्योंकि वो हल्की होती है और उससे जो है वो सा जल्दी फुल हो जाता है। इस वजह से क्या नकदी की सूरत में ज़कात फितर दी जा सकती है? आइम्मा अरबा अबू हनीफा, मालिक, शाफी, अहमद रहमहुल्लाह तआला में से सिर्फ इमाम अबू हनीफा नकदी देने के कायल हैं, जबकि इनके अलावा सलफ खलफ में जमहूर का मौकफ अदमे जवाज का है। अबू हनीफा और उनके साथ बाज़ उलमा नकदी की सूरत में ज़कात फितर देने के कायल हैं, लेकिन जमहूर उलमा जो हैं, जिनमें आइमा सलासा हैं, तीनों इमाम हैं, मालिक, शाफी, अहमद, और जमहूर सलफ खलफ यानी सलफ सालेहीन में से और उनके बाद वाले आने वाले जमहूर उलमा और आइमा का मौकफ, अक्सर का मौकफ यही है कि नकदी की सूरत में नहीं बल्कि जिन्स की सूरत में ज़कात फितर देनी चाहिए। राज़ यही है कि इख्तिलाफ से बचने के लिए इंसान ज़कात फितर जिन्स की सूरत में ही अदा यानी जिन्स की सूरत में अदा करे, लेकिन अगर कोई नकदी की सूरत में दे देता है तो इंशाल्लाह अदा हो जाएगी, क्योंकि असल इल्लत फुकरा और मसाकीन को ईद की खुशियों के साथ शरीक करना है और इन्हें बतौर खुराक कुछ देना है,
और जिस सूरत में भी वो हो सके उनके लिए। दूसरी बात ये है कि गांव और देहातों में तो जिंस की अदायगी आसान होती है, लेकिन शहरों में बसा अवकात इसका उसूल बकदरे मुश्किल हो जाता है। बाज अब सऊदी अरब के अंदर तो चूंकि वहाँ एक अल्लाह ताला का फजलो करम है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और नबी अलैहिस्सलाम की दुआ है, वहाँ तो जिंस मिलती रहती है वाफर मकदार में, हर चीज़ वाफर रहती है और एहतमाम भी करती है हुकूमत बकायदा इन चीज़ों का। लेकिन बाज़ ममालिक के अंदर, बाज़ सूरतों में शहरों के अंदर मसला होता है जिंस की, जिंस के मुयसर होने का, जिंस के मुयसर होने का, खूसन गंदम बसा अवकात शार्ट हो जाती है। अब गंदम नहीं मिल रही, आटा भी शार्ट हो जाता है, तो इस सूरत के अंदर साफ जाहिर है कि फिर अगर लोगों को नहीं मुयस्सर तो फिर वो क्या करेंगे, तो फिर ये सूरत जो है वो निकालनी पड़ेगी, खूसन जब लॉकडाउन लगा हुआ हो। अब गुज़श्ता अय्याम में बाज़ इलाकों में, बाज़ मुल्कों में 2-2 महीने 3-3 महीने तक लॉकडाउन लगा हुआ था, और उसके अंदर आना जाना, खरीदना चीज़ें और ये मसाइल होते थे। तो बहरहाल सूरत हाल को देख कर असल ये है कि जिन्स अदा की जाए, असल ये कि जिन्स अदा की जाए, लेकिन अगर कोई नकदी की सूरत में दे देता है तो इंशाल्लाह उसकी तरफ से अदा हो जाएगी। ज़कात फितर की अदायगी का वक्त क्या है? राज्य कौल के मुताबिक शवाल का चांद नजर आते ही ज़कात फितर वाजिब हो जाती है, जिसे नमाज ईद की तरफ निकलने से कबल अदा करना वाजिब है। जैसा कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा की गुज़श्ता हदीस हमने पढ़ी है, उसमें ये मज़कूर है। लेकिन बाद सहाबाई किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिमजमाइन से ईद से 2 दिन कबल भी अदा करना साबित है। ये सहाबा का इज्तिहाद है और उनका मौकफ है। अगर कोई किसी मखसूस जरूरत या मखसूस हालात के पेश नज़र अगर 2 दिन पहले अदा कर देता है तो 2 दिन पहले तक तो चलने सहाबाई किराम का फेल मौजूद है, लेकिन इससे पहले, हफ्ता पहले, 1 अशरा पहले, 2 अशरे पहले देना ये मेरे ख्याल में मकरूह है और ये सही अमल नहीं है। तंबीहात, सबसे पहली तंबीह है कि ज़कात फितर किसी फाउंडेशन या इदारे को भी दी जा सकती है, किसी फाउंडेशन या इदारे को भी दी जा सकती है जो उसे हकदारों तक पहुंचाते हैं, लेकिन इदारा जो है वो ऐसा होना चाहिए जो काबिल एतमाद हो। ऐसे ही नहीं, बाद लोग जो है वो झोंपड़ी लगा के बैठ जाते हैं, बाद ऐसे ही बैठ जाते हैं जी हमारा इदारा है हम लोगों तक पहुंचाते हैं, ऐसा नहीं। इदारा मोतबर होना चाहिए, आप जहाँ देना चाह रहे हैं काबिल एतमाद लोग हों ताकि आपका वो हक जो है वो जो आपने दिया है वो हकदारों तक पहुंचे। और अगर आपने इदारा या फाउंडेशन को ज़कात फितर ईद के वक्त से कबल अदा कर दी लेकिन उन्होंने उसे ईद के बाद हकदारों को अदा किया तो भी कोई हर्ज नहीं, क्योंकि हक उनका महफूज हो चुका है इदारे के पास। अब इदारा आगे उनको पहुंचाए, कब पहुंचाए, लेट पहुंचाए, जल्दी पहुंचाए, ये जिम्मेदारी उसकी है, आपकी तरफ से जिम्मेदारी अदा हो चुकी है। अगर किसी शरी उजर जैसा कि हालत सफर में होने या सोए रह जाने या भूल जाने से, बजाते खुद कई लोगों ने मुझसे पर्सनल, यानी पर्सनल मुझसे कई लोगों ने ये मसला पूछा, कहते जी हम ईद वाले दिन जो है वो रात को जागते रहे और फजर टाइम पता ही नहीं चला, फजर की नमाज भी हो गई, ईद भी हो गई, बाद में जाके पता चला कि ईद भी हो चुकी है, हम तो सदका फितर नहीं अदा कर सके, तो अब क्या करें? तो भाई अगर आदमी कोई सोया रह गया है, पहली बात तो ये है कि हमें अपनी ईद की रात जो है उसको अपने कामों को जल्दी जो है वो क्लोज करना चाहिए, जल्दी उनको कवर करना चाहिए मामलात को, और जल्दी सोना चाहिए ताकि फजर की नमाज के साथ आदमी शरीक हो, और फिर सदका फितर वगैरह अगर नहीं दिया रात को तो कम से कम सुबह जो है वो सबसे पहले यही काम करे। ये ना हो कि फजर से भी सोया रहे, ईद से भी सोया रहे और ये मामला जो है वो लटकता रहे, तो ये बेहतर नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ लोगों की आदत है ईद वाली रात सोते ही नहीं और फिर फजर से पहले सो जाते हैं, और बसा औकात कहते हैं चलें थोड़ा सा मैं कमर सीधी कर लूँ, बस वो कमर अच्छी सीधी होती है कि वो कमर सीधी होते होते वो सोया ही रह जाता है। तो इस वजह से एहतियात यही है कि आदमी जो है वो नींद को अच्छी तरह जो है वो टाइम दे, सोने को भी टाइम दे, ये भी एक काम है, सोना भी एक मुस्तकिल काम है। अगर किसी शरी उजर, हमने कहा कि जैसा कि हालते सफर में होने की वजह से या सोए रह जाने या भूल जाने की वजह से उसके सबब अगर जक़ात बर वक्त अदा ना की जा सकी तो उजर जायल होने पर उसे फौरन अदा किया जाए। उजर जायल होने का मतलब ये है कि आदमी अगर सोया हुआ है तो जूं ही बेदार हो फौरन ज़कात सदका फितर अदा करे। इसी तरह अगर सफर में है, सफर में आदमी साफ जा रहे कि आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह की सहूलियात मौजूद हैं, आप किसी को ट्रांसफर कर सकते हैं, आप किसी को कह सकते हैं फोन करके कि मेरी तरफ से इतने पैसे निकाल दो, लेकिन फिर भी अगर घर वालों के पास कुछ नहीं है और आपके पास सारा पैसा है या अकाउंट आपके पास है, कार्ड आपके पास है, एटीएम या कोई भी घर वाले कोई उनके पास तसर्रुफ का हक नहीं, आपके पास सब कुछ है और आप सफर पे हैं,
तो और आप अदा भी नहीं कर सकते वहां कहीं, मुमकिन नहीं है किसी वजह से। बसा औकात सफर ट्रेन का लंबा सफर होता है, बसा औकात हवाई जहाज का सफर लंबा होता है। तो इस सूरत के अंदर आप जो ही वापस पहुंचे अपने इलाके में अपने घर वालों की ज़कात फितर फौरन अदा करें। इस तरह अगर भूल गए, आप भूल गए और आपने अदा नहीं की, आपको यूं ही याद आया फौरन उसको अदा करें। ये बिल्कुल ऐसे जैसे नमाज है, नमाज आदमी की रहेगी अगर सोया रहा है या भूल गया है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फकफारा तुहा अन युसल्लिहा इज़ा ज़करहा, तो उसका कफारा ये है कि जब उसे याद आए तो फौरन वो उसको अदा कर दे। ज़कात फितर जो है एक आदमी को भी दी जा सकती है और एक से ज़ायद अशख़ास को भी दी जा सकती है, हस्बे हाजत और हस्बे हाल और हस्बे ज़रूरत। अगर एक आदमी मुख्ताज ज़्यादा है, उसकी फैमिली बच्चे हैं, तो आप उसको भी सारी, वैसे बंदी कितनी है बहुत कम होती है, इस वजह से अगर एक शख्स है तो उसको आप दे दें। और अगर फैमिली बड़ी है, ज़कातुल फितर ज़्यादा बनती है, तो फिर दो अफराद को दे दें, दो घरों को दे दें, तीन को दे दें, कोई हर्ज नहीं, ये आदमी के अपने सवाबदीद पे है। ज़कात फितर के मसारिफ के बारे में उलमा की दो आरा है। जमहूर फुकहा इसके मसारिफ, जमहूर फुकहा कहते हैं कि इसके वही मसारिफ हैं जो ज़कात अमवाल के मसारिफ हैं, जो हमने पीछे गुज़श्ता लेक्चर में तफसील के साथ हमने पढ़े थे, आठ के करीब मसारिफ। इन्नमा सदकातु लिलफुकरा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफति कुलूबुहुम, इस आयत के अंदर हमने पढ़े थे तफसील के साथ। वो बाज कहते हैं कि वही मसारिफ हैं जो ज़कात के। दूसरा, चूंकि ये क्योंकि आयत में सदकात जमा इस्तेमाल हुआ है, तो सदकात जमा इसका मतलब इसके अंदर कई चीज़ें आती हैं, खाली ज़कात नहीं बल्कि ज़कात फितर भी इसमें आता है। दूसरा, चूंकि ये वजूबी सदकात में से है, लिहाजा इसे ज़कात के मसारिफ के ताबे होना चाहिए। तो दो दलाइल हैं जमहूर फुकहा के जो कहते हैं कि ज़कात फितर के मसारिफ भी वही हैं जो आम ज़कात के मसारिफ हैं। नंबर एक, कुरान करीम के अंदर इन्नमा सदकातुल फुकराई जो मसारिफ की, मसारिफ ज़कात की आयत है, उसके अंदर सदकात जमा बोला गया। अगर सिर्फ खाली ज़कात के मसारिफ ही वो होते तो फिर इन्नमा सदकातु कह दिया जाता या इन्नमा ज़कातु कह दिया जाता, लेकिन इन्नमा सदकातु कहने का मतलब यह है कि ज़कात के अलावा भी कुछ और चीज़ें जो हैं वो इन लोगों को दी जा सकती हैं, इन आठ मसारिफ पे सरफ की जा सकती हैं जिनको यहाँ इस आयत के अंदर जिक्र किया गया। दूसरी बात यह है कि चूंकि ज़कात भी वाजिब है और सदका फितर भी वाजिब है, तो इस वजह से वाजिब दोनों जो हैं इनका मसरफ एक ही होना चाहिए और वो आठ मसरफ। बाद उलमा जैसा कि मालकिया वगैरह, उन्होंने कहा कि ज़कात फितर के सिर्फ दो मसरफ हैं, ज़कात फितर के सिर्फ दो मसरफ हैं जो कि हदीस में बयान हुए हैं, अल फुकरा वल मसाकीन। हमने कहा ना अल फुकरा वल मसाकीन के फुकरा और मसाकीन को जो है वो लौटाया जाएगा, उनको दिया जाएगा। राजे कौल क्या है कि मुकद्दम फुकरा और मसाकीन हैं, लेकिन अगर कहीं ज़कात फितर देने वाले ज़्यादा हों और लेने वाले कम हों, जैसे सऊदी अरब के अंदर है, तो उसे ज़कात के दीगर मसारिफ में भी सरफ किया जा सकता है। यानी अगर मुस्तौदा, हम मुस्तौदे की बात कर रहे थे, या जो वहाँ इदारे हैं जो ज़कात फितर वसूल करते हैं, अगर उनके पास इतनी ज़्यादा वाफर मकदार में ज़कात फितर, अब साहब जरे लोग रमज़ान में कितने लोग जाते हैं, रमज़ान में उमरा करने वाले लोग लाखों होते हैं, और उनमें से बहुत सारे पाकिस्तानी हैं जो सयाने हैं, वो पाकिस्तान में निकाल लेते हैं, वगरना बहुत सारे लोग वहाँ अपनी ज़कात निकालते हैं, सदका फितर वहाँ अक्सर लोग वहाँ निकालते हैं, लेकिन पाकिस्तानी चूंकि सयानी कौम है, पाकिस्तानी फ़ोन करके कह देते हैं मेरे भी वहाँ ही निकाल देना, मेरे भी वहाँ पाकिस्तान में निकाल देना, यहाँ तो इतने रियाल बन रहे हैं, तो लिहाजा आप मेरे वहाँ ही निकाल लेंगे। अच्छा खासा साहिब हसीयत होता है बंदा, साहिब हसीयत होता है अच्छा खासा, और दे भी सकता है वहाँ, लेकिन वो फ़ोन करके कह देता है मेरी भी वहाँ ही निकाल देना, यहाँ तो इतने रियाल बन रहे हैं। तो भाई अगर आप साहिब हसीयत हैं और आप दे सकते हैं तो वहाँ अगर है तो वहाँ ही दें आप, बाकी आपके घर के अफराद वहां दे लें, लेकिन आप वहां दे लें। तो बहरहाल हम यहाँ मसला ये पढ़ रहे हैं कि चूंकि वहां ज़कात देने वाले ज्यादा होते हैं सदका फितर, और लेने वाले कम होते हैं, लेने वाले सिर्फ अजानी भी होते हैं या सऊदियों की, सऊदी अरब के चंद गरीब फैमिलीज वगैरह होते हैं, बाकी वो इतने इतने चावल को क्या करेंगे, इतने जो है वो पैसे भी बाज वो नकदी की सूरत में भी बाज लोग जमा करवाते हैं वहाँ बैंक को, जो राजी बैंक है या राजही या दीगर जो बैंक हैं, अलहदी वगैरह इस तरह के कई बैंक हैं। तो अब साफ ज़ाहिर है कि इतने लोग लेने वाले तो वहाँ नहीं है, तो साफ ज़ाहिर है कि फिर उनको दीगर मसारिफ में जो ज़कात के हैं वहाँ भी लगाने पड़ते हैं। अगर कोई ऐसी सूरत बन जाए तो फिर असल मुकद्दम फुकरा और मसाकीन हैं,
लेकिन अगर फुकरा और मसाकीन लेने वाले ना हों, देने वाले ज्यादा हों, तो इस सूरत के अंदर फिर जो दीगर ज़कात के मसारिफ हैं इन दो के अलावा उन पर भी ज़कात फितर को जो है वो सरफ किया जा सकता है और वो भी मसारिफ में इंशाल्लाह शामिल हैं। वल्लाहु ताला आलम व अहकम। इसके बाद हम चलते हैं किताब में से अहादीस की तरफ। इस हवाले से कोई आपका सवाल है तो आप सवाल कर लें, फिर हम उधर अहादीस पढ़ते हैं। सर सर मेरा एक सवाल है। हाँ सर, यहाँ पे मतलब एक जगह पे ना जहाँ पे ईदगाह मतलब खुले मैदान में या किसी मस्जिद में अदा की जा रही है, वहाँ पे वो साथ साथ ऐलान कर रहे होते हैं कि अपने जो सदकातुल फितर है वो अदा यहाँ पे जमा करवाते हैं, तो उससे भी मतलब हो जाएगी, मतलब ईद उल फितर से पहले का ही वक्त होता है ना वो भी। देखें, जो मसाजिद के अंदर या वो ईदगाहों पे ऐलान कर रहे होते हैं ज़कात फितर जो है वो जमा करवा दें, अगर तो वो मदरसा है, मतलब कोई मदरसा वहाँ है कि वहाँ बैरूनी तलबा वहाँ रहते हैं, फुकरा मसाकीन वगैरह या दीगर बच्चे वहाँ रहते हैं जिनके लिए खाने वगैरह का इंतज़ाम है, तो वो तो हमने उस दिन भी पढ़ा था कि वो मसरफ में ही आता है, तो फिर तो आप उनको दफ्तर में या उनका जहाँ भी कोई ऑफिस है वहाँ जमा करवा सकते हैं। लेकिन वो मस्जिद आम अगर वहाँ कोई मदरसा नहीं, कुछ भी नहीं है, तो फिर मेरे ख्याल में उनको ज़कात फितर देने से गुरेज करना चाहिए, खुद ही किसी को बंदा देकर फिर ईदगाह के अंदर आए, और ईदगाह के अंदर आके वहाँ देना ये भी मसला मल्ले नजर है, क्योंकि हदीस के अंदर ये है कि नमाज की तरफ निकलने से पहले पहले अदा करना है। नमाज की तरफ निकलने से पहले पहले तो आप तो नमाज के लिए निकल चुके हैं और वहां जाके दे रहे हैं, तो ये मुनासिब नहीं है, ये मुनासिब नहीं है। आप पहले जाके उसको अदा करें, फिर आप आगे ईदगाह की तरफ या नमाज की जगह जो है वहां जाएं, वहां जाके देना। और उन लोगों को भी चाहिए कि वहां वो ये काम शुरू ना करें कि जी जिनका सदका फितर रहता वो भी जमा करवा दें, ये काम मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। अब हमारे यहाँ असल में मसला ये है कि मसाजिद वालों ने भी, जो मसाजिद होती हैं उन्होंने भी काम शुरू कर दिया है कि वो भी ज़कात फितर और इन चीज़ों को ईद वाले दिन इकट्ठा कर रहे होते हैं, तो ये सही नहीं है। अगर मदरसा है वहाँ कोई, मतलब और काम होते हैं ऐसे जो हमने जिनको उस दिन पढ़ा था इब्न सबील के फी सबीलिल्लाह के अंदर, जैसा कि कुछ ऐसे इदारे हैं जो इल्हाद और कुफर और शिरक और इन चीज़ों का दिफा कर रहे हैं, मतलब इनका रद्द कर रहे हैं इस्लाम के दिफा के अंदर, तो उनको दिया जा सकता है। लेकिन ये मसाजिद जो जगह जगह उन्होंने काम शुरू किया हुआ है, मेरे ख्याल में ये जो सदका फितर है इससे बचना चाहिए, क्योंकि हदीस के अंदर फुकरा और मसाकीन का जिक्र है, जैसे हम अभी अहादीस पढ़ रहे हैं। चलिए जी, हम चलते हैं अहादीस की तरफ, किताब उज़्ज़कात की अहादीस। सबसे पहली हदीस अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुमा की हदीस है, और ये हदीस हम पढ़ चुके हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब हजरत मुआज़ बिन जबल को यमन की तरफ रवाना किया तो आपने फरमाया, फदाकर अल हदीस, एक लंबी हदीस है उसका एक हिस्सा है कि बेशक अल्लाह ताला ने कदिफ्तरादा अलैहिम सदकतन, फर्ज किया है उन पर सदका यानी ज़कात, फी अमवालिहिम उनके मालों, तो खदु मिन अग्नियाहिम उनके अग्निया से ली जाएगी, फतुरत वाला फुकराहिम और उनके फुकरा पे लुटाई जाएगी। इसका मतलब ये है, इस हदीस से बाद उलमा ने इस्तदलाल किया है कि एक इलाके से दूसरे इलाके में ज़कात नहीं ले जाई जा सकती, जहाँ से आपने ज़कात ली है वहाँ ही उन्हीं इलाके के गरीब लोगों पर उसको तकसीम किया जाएगा, ना कि एक इलाके से आप दूसरे इलाके में मुंतकिल करें। लेकिन सही बात यह है कि अगर एक इस्लामी रियासत है और इस्लामी रियासत के अंदर बैतुल माल का सिस्टम है, तो वो ज़कात जो है वो उन इलाके वालों को भी दी जाएगी और बाकी जो है वो असल जो बैतुल माल है उसके अंदर ले जाके जमा करवाई जाएगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आमिलों को भेजते थे और नबी करीम अलैहिस्सलाम के जो उम्माल थे वो ज़कात वसूल करके वहाँ भी लोगों को देते थे और बाकी जो है वो बैतुल माल के अंदर ले जाकर जो है वो जमा करवाते थे, तो दोनों तरह दुरुस्त है। और दूसरी बात यह है कि बसा औकात वहाँ उस कबीले के अंदर को लेने वाला ही नहीं होता, जैसे उस दौर की हम बात कर रहे हैं तो उस कबीले के अंदर को लेने वाला नहीं होता, तो इस वजह से फिर बैतुल माल के अंदर जाकर जमा करवाई जाती ताकि हकदारों को पहुंचाई जाए। जी, तो हमारे पास ये हदीस है हजरत अनस बिन मालिक की हदीस जो हम पढ़ चुके हैं, जिसके अंदर ज़कात की तफसील बयान हुई है, ऊँटों में कितनी ज़कात है, बकरियों में कितनी ज़कात है, और इस तरह जो है वो सोने चांदी में कितनी ज़कात है। ये हदीस हम तफसील के साथ पढ़ चुके हैं। इस हदीस का जो हिस्सा हमने नहीं पढ़ा, सिर्फ वही हिस्सा हम पढ़ेंगे, बाकी हदीसा जो शुरू वाला है हिस्सा, जिसके अंदर बिनते लबून, बिनते मखाज, हिक्का, जजा वगैरह, ऊँटों की जो उम्रें हैं उनका जिक्र है, ये तफसील के साथ हम पढ़ चुके हैं, और ये नोट्स के अंदर तफसील इसकी मौजूद है, बकायदा जो एक टेबल है उसकी सूरत में, कितनों पर कितनी ज़कात है, वहाँ बिनते लबून, बिनते मखाज, हिक्का, जजा वगैरह, इनकी तफसील और वजाहत मौजूद है, उसकी तरफ आप रजू फरमाएं।
यहां जो हिस्सा इसका हमने नहीं पढ़ा वो ये है, यहां से वला युफर्रकु बैन मुज्तमईन, और नहीं जुदा किया जाएगा दो जमा या इकट्ठे मालों, यानी अगर कोई दो आदमी आपस में शरीक हैं और उनका इकट्ठा बकरियां चरती हैं, इकट्ठी रहती हैं और इकट्ठे ही वो पानी पीती हैं, इकट्ठे ही वो चारा खाती हैं, चरती हैं, आती हैं जाती हैं, और इकट्ठा माल है, तो इसमें ज़कात से बचने के लिए उनको अलहदा नहीं किया जाएगा। ज़कात से बचने के लिए दो मुश्तरक मालों को अलहदा नहीं किया जाएगा। अगर दो बंदे इकट्ठे वो उस जानवरों के मालिक हैं तो उनको फिर अलहदा जुदा नहीं किया जाएगा, उनको जो है वो इकट्ठे माल को जुदा करना जायज़ नहीं है। वला युफर्रकु बैन मुज्तमईन खशियत सदकती, सदके से बचने के डर से दो जो इकट्ठे माल हैं उनको जुदा नहीं किया जाएगा। वमा कान मिन खलीतैन, और जो आपस में शरीक होंगे, खलीतैन कहते हैं खल्त से, और खल्त कहते हैं मिक्स यानी मुश्तरक हो जाना किसी के साथ, तो जो आपस में दो शरीक हैं वो शरीक फैन्नहुमा यतराजान बैन्नहुमा बिसविया, वो आपस में लौटाएंगे एक दूसरे को माल बराबरी के साथ। मतलब ये है कि अगर दो आपस में उन्होंने माल के अंदर शराकत दारी है, बकरियां बस 40 से 120 तक बकरियां पहुंच चुकी हैं और उस पर एक बकरी, अब सादर बकरी तो एक ली जाएगी, लेकिन बाद में वो जिसकी बकरी ली गई है जिसके माल में से, चूंकि इकट्ठा माल है उनका, तो वो दूसरा जो है उसको उसकी जो कीमत है वो लौटाएगा। वो आधी बकरी सादर है, आधी आधी बकरी उनको आती, चूंकि माल उनका इकट्ठा है, तो अब सादर है अगर उसके उसके माल में से बकरी ली गई है, सावधान है उनका बसावकात जो है वो रेवड़ इकट्ठा होता है, लेकिन कुछ उनकी अलामत होती हैं आपस में कि ये मेरी बकरियां और ये मेरी हैं, लेकिन उनको फिर अलहदा नहीं किया जाएगा। अगर इकट्ठी चरती इकट्ठी रहती हैं तो फिर एक बकरी अगर उस पर ज़कात है तो बकरी ले ली जाएगी, बाद में वो आपस में अगर इससे ली गई बकरी तो वो दूसरा जो है वो इसको उतने पैसे देगा जितनी बकरी की कीमत बनती है, आधे की आधे पैसे वो देगा आधे ये उठाएगा। ये मतलब है, ये मतलब है इस हदीस का कि दो आदमियों के दरमियान जो मुश्तरका जानवर हों वो मसावी तौर पर ज़कात का हिस्सा निकालेंगे, ये मतलब है। फैन्नहुमा यतराजान बैन्नहुमा बिसविया, वो आपस में उसको मसावी तौर पे निकालेंगे, और बिसविया का मतलब बराबर, बराबर का मतलब ये है कि अगर एक बकरी है तो सादर इस सूरत में तो बराबर नहीं निकाल सकते, एक बकरी आधी आधी कैसे कर सकते हैं, तो फिर वो एक दे देगा दूसरा उसको उसकी कीमत जो है वो आधी अदा कर देगा, और अगर दो बकरियां हैं तो दोनों से एक एक ली जाएगी, लेकिन बराबर ली जाएगी, ज़कात बराबर उनकी बनाई जाएगी, अलहदा नहीं किया जाएगा उनको। वला युखरजु फि सदकति हरीमतुन, और ना सदके में यानी ज़कात में कोई बूढ़ी बकरी निकाली जाएगी ज़कात में। वला ज़ातु अवारिम, और ना कानी, अवार कहते हैं आवर से, अवार का माना होता है कानी, जो मतलब के जिसकी आंख कानी हो। वला वला तईसुन, और ना इसी तरह जो उसको क्या कहते हैं सांडा, सांड जो होता है मतलब जो नर होता है, जो नर होता है जिसको जुफ्ती के लिए रखा होता है, हर जानवर के अंदर ये होता है, बकरियों के अंदर भी होता है, भैंसों के अंदर, गायों के अंदर, हर एक के अंदर, तो तेईस कहते हैं सांडे को, सांड जो होता है मतलब नर जो जुफ्ती के लिए मादा के लिए रखा जाता है, वो भी नहीं निकाला जाएगा। इल्ला अय्यशा अल मुसद्दिकु, हाँ अगर जो है वो सदका लेने वाला चाहे तो वो ले सकता है। यहाँ मुसद्दिक जो है इसके दो माने किए गए, मुसद्दिक के दो माने किए गए। बाज़ उलमा ने कहा मुसद्दिक से मुराद जो ज़कात देने वाला मुज़क्की है, मुज़क्की वो मुराद है, बाज़ कहते हैं मुसद्दिक से मुराद आमिल है जो ज़कात लेने वाला है, लेकिन सही बात यह है कि यहाँ मुसद्दिक से मुराद आमिल है जो ज़कात लेने वाला है। आमिल अगर वो देखता है कि इस बंदे के पास सारे जानवर इस तरह के हैं, या मतलब ये है कि पहले बेचारा वो गरीब है या उसकी हालत इस तरह की है, तो वो गौर व फिक्र करके उसकी हालत को देख कर अगर वो उसको लगता है कि ये जानवर चल जाएगा और ये जानवर जो है वो लेना मुनासिब है, तो फिर कोई हर्ज नहीं। वो साफ जाहिर है कि हमने ये पढ़ा है पीछे कि जो आमिल हैं ज़कात लेने वाले, वो उनको इलम होना चाहिए ज़कात के मसाइल का, और उनको सारी चीज़ों का इलम होना चाहिए, किस पर ज़कात है, कितनी है, कौन सा जानवर लेना है, कौन सा नहीं, तो वो देखेगा, अगर उसको ये लगता है कि ये जानवर लिया जा सकता है ज़कात के अंदर, तो फिर वो लेगा, फिर वो लेगा, वगरना नहीं, क्योंकि देने वाला तो बसावकात चाहता ही है कि वो काने और इस तरह के जानवर बूढ़े और ये चीज़ें दे, लेकिन लेने वाले को ये सोचना होगा कि क्या यहाँ इससे मैंने ये जानवर लेना है या नहीं, तो फिर
यहाँ सियाक के एतबार से और हकीकत के एतबार से ज्यादा मुनासिब तर्जमा मुसद्दिक से मुराद जकात वसूल करने वाला, जकात वसूल करने वाला है। लेकिन यहाँ साहिब किताब ने इसके मालिक का तर्जमा किया है कि इसका मालिक खुद देना चाहे तो कोई हर्ज नहीं। साफ जाहिर है कि खुद तो बंदा बूढ़े जानवर देगा ही, खुद तो गाने देगा ही, खुद तो इंसान जो है वो इस तरह के जानवर कमजोर देगा ही, लेकिन अब लेने वाले ने देखना है कि उसने लेना है कि नहीं। इस वजह से यहां मैंने वजाहत कर दूं कि अल मुसद्दिक के दो माने किए गए। बाज़ उलमा ने अल मुसद्दिक का माना ज़कात देने वाला किया है, यानी मालिक जो ज़कात निकालने वाला है, और बाद ने इसका माना जो है अल मुसद्दिक से वो ज़कात वसूल करने वाला किया है। और राजी अगर हम देखें सूरत हाल को तो इसमें राजी ज़कात वसूल करने वाला है, ना कि ज़कात देने वाला, क्योंकि ज़कात देने वाला तो बस औकात काने जानवर देगा, बूढ़े जानवर देगा, लेकिन ये ज़कात लेने वाले ने देखना है कि यहाँ इससे मैंने ज़कात जो है वो कौन सी लेनी है और इसके इसका हक जो है वो क्या बनता है। जी तो आप ये समझ गए हैं यहाँ मुसद्दिक का। जी सर जी, तो इसके हमने कहा दो माने जो किए जाएंगे, या आमिल है या फिर ज़कात निकालने वाला है, और राजे यहाँ आमिल है, लेकिन साहिब किताब ने जो तर्जमा किया है इसने यहाँ मालिक मुराद लिया है, लेकिन ये सही नहीं है क्योंकि मालिक तो इसे जानवर दे गई। चलिए जी आगे है, इल्ला अन यशा अल मुसद्दिकु, मगर अगर ज़कात वसूल करने वाला वो जो है वो लेना चाहे तो वो ले सकता है। वो फिर रिक्का थी, और इसी तरह चांदी में, रिक्का जो है वो चांदी को कहते हैं, रिक्का जो है वो चांदी को कहते हैं रा के कसरा के साथ, रा के कसरा के साथ, और चांदी में, और लेकिन रिक्का खालिस चांदी को कहते हैं, खालिस चांदी में, फी मियात दिरहम 200 दिरहम में, रुबुल उशर दसवें हिस्से का चौथा हिस्सा है, यानी मुराद हुई 2.5% है। फइन लम तकुन इल्ला 90 व 100, बस अगर ना हो उसके पास मगर 190, 90 को कहते हैं, अगर 190 उसके पास हैं या 190 नहीं बल्कि 99 है, एक कम 100, यानी 200 से एक भी अगर कम है तो फिर भी उस पर फलई सफिया सदका तुम, उस पर सदका यानी ज़कात नहीं है। इल्ला अयशा रब्बुहा, हाँ अगर उसका मालिक जो है वो खुशी से देना चाहे अपनी रजामंदी से तो फिर वो दे सकता है। अपनी रजामंदी से अगर वो कहे कि जी मेरी ज़कात तो अभी पूरी नहीं हुई, जानवर अभी कम है लेकिन मैं देना चाहता हूँ तो ठीक है। तो यहाँ 90 का मतलब ये हरगिज नहीं है कि अगर 90 से ज्यादा हूँ और 200 से कम हूँ तो फिर ज़कात हो जाएगी, नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का बयान करने का मकसद ये है कि अगर 190 हूं तो फिर भी ज़कात नहीं, हाँ अगर 199 भी हो जाए तो फिर भी ज़कात नहीं, क्योंकि 200 दिरहम के अंदर है, 200 दिरहम के अंदर ज़कात है, और यहाँ 190 हो या 99 हो, 200 तो पूरा नहीं। जैसे हमने बकरियों के अंदर ये बात की, अगर 40 बकरियों से एक भी कम है, 39 है, तो उस पर ज़कात नहीं होगी। आगे इसकी वजाहत की हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद हमारे पास जो हदीस है, हजरत मुआद बिन जबल की हदीस है, ये भी हम पढ़ चुके हैं, जिसमें गायों का जिक्र है कि अल्लाह के नबी ने उन्हें हुक्म दिया जब यमन की तरफ रवाना किया, या खुदा मिन कुल्ली 30 बकरतन तबीअन औ तबीअतन, कि हर 30 गायों पर जो है एक तबीया मुजक्कर या मुअन्नस, एक बछड़ा, एक बछड़ा जो है वो एक साल का, हमने कहा था तबीया एक साल के बच्चे को कहते हैं, और ये हदीस हम पढ़ चुके हैं पहले इसकी यहाँ वजाहत। लेकिन यहाँ एक जुमला जायद है जो हमने वहां नहीं पढ़ा था, और वो है वह मिन कुल्ली हालिमिन दीनारन, व मिन कुल्ली हालिमिन दीनारन, और इसी तरह हर नौजवान से एक दीनार, हर नौजवान से एक दीनार। कौन आप में से बताएगा यहाँ कौन सा नौजवान है और ये किस चीज का जिक्र हो रहा है यहाँ? हमने कहा मिन कुल्ली हालिम, हालिम कहते हैं, ये हुलम से है और हुलम बलूगत को कहते हैं, हर बालिग से एक दीनार लिया जाएगा। ये कौन से ज़कात और किस चीज, किस सदके की बात हो रही है, या किस ये सरकारी जो फंड लिया जाता है उसकी बात हो रही है? थोड़ा गौर करें, इससे मुराद जिजिया है, इससे मुराद जो गैर मुस्लिम इस्लामी रियासत के अंदर रह रहे हैं अकलियात, वो जो जिजिया देते हैं इस्लामी रियासत के ऊपर, उनका उनके माल और जान की हिफाजत करना है, उसके बदले में वो बैतुल माल के अंदर जो है वो एक दीनार जमा करवाएंगे।
एक दिनार लेकिन सिर्फ नौजवानों से लिया जाएगा, बच्चों बूढ़ों से और औरतों से नहीं लिया जाएगा। इस्लाम की रहमत देखें, इस्लाम की वसत देखें, इस्लाम की वसत ज़र्फ़ी देखें और इस्लाम की नरमी और शफकत देखें कि बावजूद इसके कि वो गैर मुस्लिम अपने दीन पर आज़ादी से अमल कर रहे हैं और इस्लाम पर उनके माल और जान की हिफाजत करना है, दिफा करना है उनका, इसके बदले में सिर्फ जो जंगजू बालिग हैं उनसे एक दिनार लिया जाएगा। औ अदलहू मुआफरियन या इसके बराबर, अदलहू का माना अदल कहते हैं बराबर को, या एक दिनार के बराबर मुआफरियन, मुआफरियन ये एक कपड़ा है, यमन के अंदर मुआफिर इलाके में तैयार होता था, यमन में मुआफिर इलाके में ये कपड़ा तैयार होता था, उसकी तरफ निस्बत है मुआफरी खालिस कपड़ा जो है या फिर वो देगा। अगर एक दिनार नहीं दे सकता तो फिर मुआफरी कपड़ा जो है उसे लिया जाएगा और मुआफरी कपड़ा जो है ये निस्बत है मुआफिर इलाके की तरफ और ये मुआफिर इलाका यमन के इलाकों में से एक है जहाँ ये कपड़ा तैयार होता था खास किस्म का। तो ये यमनी चादर जो है, यमनी कपड़ा जो है मुआफिर, जो मुआफरी है, ये उसके बदले में अगर एक दिनार नहीं दे सकता तो कम अज़ कम जो है वो मुआफरी कपड़ा वो इसके इवज में अदा करेगा। और ये जो हदीस है, इस हदीस की सनद में इख्तिलाफ है, जैसा कि मुसन्निफ ने इशारा किया है कि इसे पांचों ने रिवायत किया है और वह लफ्ज़ुल अहमद और ये अल्फाज इमाम अहमद के वहसन और तिर्मिज़ी और इसे इमाम तिर्मिज़ी ने हसन करार दिया है। वह अशारा इला इख्तिलाफ वसली और उन्होंने इशारा भी किया है इस रिवायत के मौसूल होने की तरफ, यानी ये मौसूल है या मुरसल है, क्योंकि इस हदीस के अंदर एक रावी है जिस रावी के बारे में कलाम है, इस हदीस के अंदर एक रावी है जिस रावी के बारे में कलाम है और वो रावी है मसरूक, इमाम मसरूक बिन अजदा, मसरूक बिन अजदा ये ताबी हैं और ये सिका सिका ताबीन में से हैं। और दूसरी बात ये है कि उलमा कहते हैं कि जी इनका हजरत मुआज बिन जबल से समा साबित नहीं, इनका हजरत मुआज बिन जबल से समा साबित नहीं, लेकिन सही बात यह है कि हजरत मसरूक जो हैं इमाम मसरूक ताबी, ये जिन अयाम में हजरत मुआज यमन में गए हैं उन अयाम में यमन में थे और हैं भी सिका। जब सिका बंदा ये कह रहा है कि मैंने मुआज बिन जबल से सुना है और उनकी मुलाकात भी मुमकिन है, और उनकी मुलाकात भी मुमकिन है कि जिन अय्याम में हजरत मुआज बिन जबल को अल्लाह के नबी ने यमन रवाना किया था उन अय्याम में मसरूक बिन अजदा ताफी जो है ये यमन में ही थे, तो लिहाजा उनकी मुलाकात मुमकिन है। असल इख्तिलाफ की वजह यह है कि क्या मसरूक का मुआज बिन जबल से लिका और समा साबित है कि नहीं। जो कहते हैं कि साबित नहीं वो कहते हैं ये मुरसल है, क्योंकि ताबी अल्लाह के नबी से बयान कर रहा है, मुआज बिन जबल से तो उनका समा ही साबित नहीं, तो कैसे अल्लाह के नबी से वो बयान कर रहे हैं। जो कहते हैं कि सिका ताबी हैं और यमन में थे जिन अय्याम में हजरत मुआज वहां गए, तो समा साबित यानी मुमकिन है, इम्कानियत तो है ना मुलाकात की और समा की, लिहाजा इस इम्कानियत पर और सिका ताबी की बात पर इत्माद करते हुए हदीस ये मरफू साबित है, मुत्तसिल है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से, तो हदीस ये सही है इंशाल्लाह, हदीस ये सही है। और जो दिनार है ये तकरीबन 4.25 ग्राम का एक दिनार बनता है, 4.25 ग्राम सोना हो तो ये एक दिनार तकरीबन बनता है, और ये हम ज़कात के जब तफसील हमने पढ़ी थी तो वहाँ ये हमने पढ़ा था कि एक दिनार जो है वो कितना बनता है और फिर उसके सारी चीज़ें। इसके बाद अमर बिन शुएब अनबी अन जद्दी रिवायत है, अमर बिन शुएब अनबी अन जद्दी, इस पर हम पहले बात कर चुके हैं कि अमर बिन शुएब जो है ये अपने शुएब बिन मोहम्मद जो है और वो आगे इनके जद्दे आला जो हैं वो हजरत अमर बिन आस हैं। तो ये हमने बात कर चुके हैं कि इस हदीस की सनद में उलमा का इख्तिलाफ है, लेकिन सही बात यह है कि अमर और इनके बाप ये दोनों सदूक हैं, अमर और इनके बाप दोनों सदूक हैं, और सदूक दर्जे के रावी की हदीस जो है वो हसन होती है, तो ये हदीस इंशाल्लाह हसन है। अमर बिन शुएब अनबी अन जद्दी वाली वो हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से बयान करते हैं, इनके जद जो हैं वो अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस हैं, इनके जद जो हैं वो अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस हैं। काला उन्होंने कहा, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो खदु सदकातुल मुस्लिमीना अला मियाहिहिम, मुसलमानों के जो सदकात हैं, मुसलमानों के जो सदकात हैं वो उनके पानियों पे जाके लिए जाएंगे, उनके पानियों पे जाके लिए जाएंगे, यानी जहां उनकी बकरियां चरती हैं वहां जाके लिए जाएंगे। ये नहीं है कि ज़कात लेने वाला अपना खेमा लगा के ऊंची जगह पर पहाड़ पे चढ़ के बैठ जाए और कहे कि सारे मेरे पास ज़कात लेकर आओ। देखें इस्लाम के अंदर कितना ख्याल रखा गया है लोगों के हुकूक का कि जहां उनकी बकरियां हैं ज़कात लेने वाला वहां जाएगा, क्योंकि ज़कात लेने वाला आमिल है और उसकी बकायदा तनख्वाह है, उसकी बकायदा तनख्वाह है और उसका बकायदा हिस्सा ज़कात के अंदर है। तो अगर वो जाके चौधरियों की तरह
ऊंची जगह पे अपना खैमा लगा के बैठ जाए और ऐलान कर दे जी सारे अपनी अपनी ज़कात लेके आए, आप कोई 100 किलोमीटर के फासले पे, कोई 200 किलोमीटर के फासले पे सारे उस चौधरी साहब के पास लेके आए ज़कात, ऐसा नहीं है। बल्कि मुसलमानों की ज़कात उनके पानियों पे जाके ली जाएगी, जहां उनकी बकरियां वगैरह चरती हैं, जहां पानी पिलाने की जगह है वहां जाके उनसे ली जाएगी। साहब जरा ये आसान है किन के लिए? ज़कात लेने वालों के लिए भी और ज़कात देने वालों के लिए भी। पानी पे सब लोग जाते हैं, इधर वाले भी आते हैं, उधर वाले भी आते हैं, इधर वाले भी आते हैं, तो वो ऐसी जगह है जहां सारे इकट्ठे हो सकते हैं, इस वजह से उनके पानी वाली जगहों पे जाके लीजिए। रवाहु अहमद, इसे अहमद ने रिवायत किया है, वाली अभी दाऊदा और अबू दाऊद में है, वला तुखदु सदकातु इल्ला फी दूरिहिम, और नहीं सदकात लिए जाएंगे यानी ज़कात मगर उनके घरों से, उनके घरों में जाके ली जाएगी। मजीद इंशाल्लाह आगे सिलसिला हम जारी रखते हैं। हम हदीस अमर बिन शुआइब अन अबी अन जदी, इस पे हम बात कर रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो खदु सदकातुल मुस्लिमीना अला मियाहिहिम। मियाह जो है ये माँ की जमा है, और इसकी तफसील और वजाहत हम बुलूगुल मराम के पहले बाब के अंदर पढ़ चुके हैं, वहाँ बाबुल मियाह पानियों का बाब हमने पढ़ा था, तो वहाँ वजाहत की थी हमने कि पानी मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, बाज बारिशों के पानी इकट्ठे हो जाते हैं, पानी बारिशों का इकट्ठा हो जाता है, बाज तालाब होते हैं, बाज नहरों का पानी, बाज कुओं का पानी, तो लोग मुख्तलिफ जगहों से पानी पिलाते हैं, लोग मुख्तलिफ जगहों से पानी पिलाते हैं, तो इस वजह से मियाह का लफ्ज़ बोला गया। अगर ना माँ भी कह दिया जाता तो फिर भी ठीक था, लेकिन मियाह चूँकि मुख्तलिफ किस्म के पानियों से लोग जानवरों को पिलाते हैं, कोई कुएँ पे ले जाके पिलाते हैं, कोई नहर पे ले जाके पिलाते हैं, कोई तालाब और हौज पे ले जाके पिलाते हैं, तो इस वजह से लफ्ज़ मियाह जो है वो बोला गया। अच्छा, यहाँ एक पिछली जो हदीस हमने पढ़ी थी कि उसमें काना जानवर और इसी तरह जो है वो बूढ़ा जानवर नहीं लिया जाएगा, और इसी तरह जो सांड है, जो नर है, जो जुफ्ती के लिए रखा जाता है वो भी नहीं लिया जाएगा। वहाँ मैंने जब मुताला कर रहा था तो एक एक बाज़ उलमा की कलाम मेरी नज़र से गुजरी, लेकिन मैं जिक्र करना भूल गया, अब मुझे दोबारा वो याद आया, इस्तेहज़ार हुआ, तो मैं उसकी वजाहत करता हूँ कि बाज़ उलमा ने कहा है कि अगर हम मुराद ज़कात देने वाला लें तो फिर उसका आतफ आखिरी जुमले पर होगा। मैं ज़रा पीछे हदीस की तरफ जाऊँ ताकि वजाहत कर दूँ आप लोगों के लिए, ये एक फ़ायदा है जो मैं यानी पहले जिक्र करना भूल गया हूँ, मैंने मुताला किया था उस वक्त तो देख रहा था मैं, बाज़ उलमा ने ये कॉल भी जिक्र किया है। पीछे जाते हैं हम, यहाँ ये देखें, वला युखरिजु फिस सदकति हरीमतुन, और ना निकालेगा वो सदके ज़कात में बूढ़ा जानवर, वला ज़ातु अवारिन और ना काना यानी जिसकी आंख में कोई ऐब हो, वला तैसुन और ना सांड, इल्ला अन यशा अल मुसद्दिक, इस पर हम बात कर रहे थे कि मगर अगर उसका मालिक चाहे, एक तो कौल ये है, दूसरा ये है कि ज़कात लेने वाला चाहे, तो अगर तो हम तीनों पर अतफ करेंगे तो फिर इससे मुराद होगा ज़कात वसूल करने वाला, लेकिन अगर हम अतफ करेंगे सिर्फ आखिरी जुमले पर, वला तैसुन और ना सांड यानी जो नर होता है, नर आप जानते हैं कि जो बकरियों का मालिक है या गायों का मालिक है उसके यहाँ उसकी बड़ी अहमियत है, तो सबका नर उसके पास एक ही होता है जो उसने जुफ्ती के लिए रखा होता है। हमारे यहाँ आपने देखा होगा लोग दूर दूर तक भैंसें और गायें लेकर जाते हैं, उनके पास नर नहीं होता, तो जुफ्ती के लिए दूर दूर लेकर जाते हैं। तो यहाँ अगर आखिरी जुमले पर हम मुराद अगर मालिक लें तो फिर आखिरी जुमला मुराद होगा, यानी इसका अतफ जो है इल्ला यशाल मुसद्दिक, इसका वला तेईस उन पर है कि तेईस सांड भी नहीं लेगा, हाँ अगर ज़कात देने वाला अपनी रजामंदी से दे दे, क्योंकि ये उम्दा माल है ना, जो सांड होता है ये माल का उम्दा हिस्सा है, तो अगर वो चाहे तो दे सकता है, और अगर तीनों पर अतफ करेंगे तो फिर इससे मुराद ज़कात वसूल करने वाला, या गुज़श्ता दो चीज़ों पर अतफ करेंगे फिर ज़कात वसूल करने वाला, अगर आखिरी जुमले पर करेंगे वला तैसुन तो फिर इससे मुराद ज़कात देने वाला है, तो इस तरह इख्तिलाफ ख़त्म हो जाता है, इस तरह इख्तिलाफ जो है वो मज़ीद मतलब के मसला वाज़ह हो जाता है और इख्तिलाफ जो है वो और ज़्यादा कम हो जाता है। चलिए जी, और ये हदीस जो है हजरत अमर बिन शुएब अन अबी अन जदी वाली रिवायत जो है ये हसन दर्जे की रिवायत है, हमने कहा कि इसमें अगरचे कलाम है लेकिन हदीस जो है वो हसन दर्जे की है। इसके बाद हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लैसा अलल मुस्लिमी, नहीं है मुसलमान पर, फी अब्दिही वला फरसिही सदकतुन, उसके गुलाम में और ना उसके घोड़े में सदकतुन ज़कात। जो इंसान ने ज़रूरत की चीज़ें रखी होती हैं जिनके बगैर इंसान की ज़रूरत पूरी नहीं होती, जैसा कि गुलाम है, सवारी है, इन चीज़ों पर ज़कात नहीं, इस पर क्यास करते हुए
उलमाए किराम फरमाते हैं इसी तरह हर वो चीज जो इंसान की जाती इस्तेमाल में है उस पर भी ज़कात नहीं। जैसे घर है, घर का सामान है, बिस्तर है, बर्तन है, वॉशिंग मशीन है, कीमती कीमती सामान घर का होता है, फर्नीचर इतना कीमती होता है, इन सब चीजों पर इस मसले पर कयास करते हुए, इस हदीस पर कयास करते हुए उलमा ने ये इस्तदलाल किया है कि तमाम वो चीजें जो इंसान की जरूरियात की हैं, जो इंसान की जेरे इस्तेमाल हैं, वो गुलाम है, वो सवारियां हैं, वो इंसान की घर के बर्तन हैं, वो घर का सामान है, वो घर का फर्नीचर है, वो घर है बजाते खुद जितना भी महंगा घर है, उस पे इंसान के घर पे ज़कात नहीं। हाँ, अगर इंसान ने वो रेंट पे दिया हुआ है और उस पे वो रेंट लेता है, किराया लेता है, तो उस किराए पर होगा, बशर्ते के साल पूरा उस पे गुजर जाए और उसके इस्तेमाल में वो पड़ा रहे, मतलब उसके कब्जे में, उसकी मलकियत में, तो फिर उसमें ज़कात देगा वो। लेकिन इस घर पर बजाते खुद जो इस्तेमाल के लिए है, इंसान के ज़ाती ज़ेरे इस्तेमाल है, उस पर ज़कात नहीं। इस पर कयास करते हुए गुलाम भी इंसान की इस्तेमाल की चीज़ है, इंसान उसको अपनी खिदमत के लिए लगाता है, घोड़ा भी इंसान की सवारी के लिए जरूरत की चीज़ है, तो इस पर कयास करके गाड़ी, बाइक, साइकिल्स, जितनी भी सवारियां हैं दौरे हाजिर के अंदर, जिस अगर एक इंसान ने महंगी वाली गाड़ी अपनी फैमिली के लिए रखी हुई बड़ी गाड़ियों में से, तो उस पर भी ज़कात नहीं है। इसी तरह कोई भी चीज़ जो इस्तेमाल के अंदर जेरे इस्तेमाल हमारे होती है, वो इस हदीस पर कयास करते हुए हम कहेंगे उस पर ज़कात नहीं है। हाँ, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक चीज़ जो है वो उसको मुस्तस्ना किया है, वली मुस्लिमिन, और इमाम मुस्लिम के हाँ अल्फाज ये हैं, लैसा फिल अब्दी सदकतुन इल्ला सदकतल फितरी। यहाँ एक और वजाहत कर दूं मैं, लुगवी वजाहत। लुगवी वजाहत क्या है? इल्ला सदकतल फितरी पर दो इराब पढ़ना जायज है। इल्ला सदकतल फितरी पर दो इराब पढ़ना जायज है। नंबर एक, इल्ला सदकतल फितरी फता के साथ, अगर फता के साथ तो ये मुस्तस्ना होने की वजह से, क्योंकि ये इल्ला अर्फ इस्तिस्ना आ गया, इसके बाद ये मंसूब होगा, ये मुस्तस्ना है। और अगर इसको पढ़ेंगे इल्ला सदकतुल फितरी, तो फिर ये बदल होगा सदकतुन से, फिर ये बदल होगा सदकतुन से, और बदल मुबदल मिन्हु का इराब एक होता है रफी हालत में, तो वो भी रफी हालत में, ये भी रफी हालत में, लेकिन चूंकि ये मुजाफ बन रहा है, तो इस वजह से हम इस पर दो पेश नहीं पढ़ सकते, एक पेश पढ़ेंगे, क्योंकि मुजाफ जो है उस पर तनवीन नहीं आती, मुजाफ पर जो है वो तनवीन नहीं आती, तो हम कहेंगे इल्ला सदकतुल फितरी या सदकतल फितरी, दो इराब पढ़ना जायज है। अगर मफ्तू पढ़े जबर के साथ जैसे लिखा हुआ यहाँ इल्ला सदकतल फितरी, तो फिर ये मुस्तस्ना है, पीछे हरफे इस्तिस्ना आ गया और यहाँ मुस्तस्ना है, और मुस्तस्ना यहाँ मंसूब होगा। लेकिन अगर हम इसको पढ़े इल्ला सदकतुल फितरी, तो फिर ये बदल होगा सदकतुन से, लैसा फिल अब्दी नहीं है बंदे पर सदकतुन सदका, चूंकि ये लैसा का इसम है, ये लैसा का इसम है, इस वजह से मरकू है सदकतुन। और आगे वाला इल्ला सदकतुल फितरी क्यों मरफू पड़ेंगे? क्योंकि वो इसका बदल है सदकतुन से, और बदल मुबदल मिन्हु का इराब अगर रफी हालत में है तो रफी हालत में है, नस्बी हालत में तो नस्बी हालत में, जर्री हालत में तो जर्री हालत में, ये एक इराबी वजाहत है जो यहाँ मैंने कर दी। और इसमें फायदा क्या हमें अखज होता है? फायदा ये कि इंसान की जेरे इस्तेमाल जितनी भी चीजें हैं घरेलू, उस पर इंसान के ऊपर ज़कात, यानी उसके माल पे ज़कात नहीं है। वो घर का फर्नीचर हो, वो खादिम हो, वो सवारियां हों, वो घर हो बजाते खुद, और भी चीजें, सामान वगैरह, बर्तन वगैरह, वो सारे इसमें आते हैं। इसके बाद हमारे पास हदीस है बहज बिन हकीम की, वन बहज इब्ने हकीम अन अबी ही अन जद्दी। यहाँ हमारे पास तीन रावी हैं, एक बहज बिन हकीम है, बहज बिन हकीम बिन मुआविया बिन हिदा, बहज बिन हकीम बिन मुआविया बिन हिदा, ये तीन रावी हमारे पास हैं, और इनमें से दो दो जो है रावी वो सहाबी नहीं है, बहस भी साबी नहीं और इनके वालिद हकीम बिन मुआविया भी साबी नहीं, इनके दादा जो हैं वो साबी हैं, मुआविया बिन हिदा, मुआविया बिन हिदा जो हैं ये साबी हैं, हैदा, सॉरी हैदा, हिदा नहीं, हैदा हा के फता के साथ, मुआविया बिन हैदा। तो बहस बिन हकीम बिन मुआविया बिन हैदा, तो बहस जो हैं इनके बारे में कलाम है, इनके बारे में कलाम है, बाद उलमा ने इन्हें ज़ईफ़ करार दिया है, बाद उलमा ने इन्हें सुदूक करार दिया है, और बाद उलमा ने सिका भी कहा है। राज्य ये है कि बहस बिन हकीम जो है ये सुदूक दर्जे का रावी है, अगरचे सुदूक सुदूक यानी इसमें कलाम है, यानी सुदूकुन यहिम, सुदूकुन यहिम का मतलब ये कि सुदूक होने के साथ साथ वहम भी होता है, और ये एक तरह की जरा है, खाली सुदूक हो तो फिर तो ठीक है, लेकिन ये सुदूकुन यहिम का मतलब ये कि सुदूक होने के साथ साथ इसको वहम भी होता है, इसका मतलब जरा मौजूद है फिर भी। और इनके वालिद जो है हकीम बिन मुआविया बिन हैदा, ये हकीम जो है ये ताबी हैं और सिकात ताबीन में से हैं, हकीम बिन मुआविया जो हैं इनके वालिद ये सिकात ताबीन में से हैं,
और इनको इमाम इजली ने, इमाम नसाई ने और इस तरह इब्ने हिब्बान वगैरह ने सिका करार दिया है, लेकिन मसला बहस में है, हकीम में नहीं मसला। इसके बाद जो इनके दादा हैं बहस के, अन जद्दी ही, अपने दादा से रिवायत करते हैं, यानी वो इनके दादा से रिवायत करते हैं, इनके बाप के जो वालिद हैं यानी इनके दादा, वो मुआविया बिन हैदा हैं। मुआविया बिन हैदा जो कि सहाबी हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से अहादीस उन्होंने सुनी है और अहले बसरा में उनका शुमार होता है। अहले बसरा में खुरासान की जंग के अंदर भी, गजवे के अंदर भी शरीक हुए और वहाँ खुरासान में इनकी वफात हुई, खुरासान में ही उनकी वफात हुई। मारूफ साहबी हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो बहस बिन हकीम अपने बाप से और वो इनके दादा से बयान करते हैं, यानी मुआविया बिन हैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। काला वो कहते हैं, तो ये रिवायत जो है, यानी हमने कहा कि बहस में चूंकि कलाम है तो इस वजह से हसन दर्जे की रिवायत है, हसन दर्जे की रिवायत है इंशाल्लाह। वो बयान करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फी कुल्ली साइमती इबिलिन, हर ऊंटों के जो चरने वाले हैं, यानी चरने वाले ऊंटों में, फी अरबईन बिन्तु लबून, 40 के अंदर एक 2 साल ऊंटनी है, ला तुफर्रकु इबिलुन अन हिसाबिहा, ऊंटों को उनके हिसाब से जुदा ना किया जाएगा, मन आताहा, जिसने अता किया, मुतजीरन बिहा, अजर तलाश करते हुए सवाब की नीयत से, फलाहु अजरुहा, तो उसके लिए उसका अजर है, जो ज़कात देगा खुशी से रजामंदी से उसके लिए अजर है, वमन मनाहा, और जो रोकेगा, फइन्ना आखिदूहा, हम उसे जबरदस्ती लेने वाले हैं, ज़कात माफ़ नहीं करने वाले हम। ये एक इस्लाम के अरकान में से एक बुनियादी रुकन है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस तरह की हदीस को दलील बनाकर जो है वो मानेइने ज़कात के खिलाफ जो है वो जिहाद किया था। उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, अगर ये नबी करीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर एक बकरी के छोटा बच्चा देते थे या रस्सी देते थे, वो रोकेंगे तो मैं रस्सी लेने के लिए भी इनके खिलाफ जिहाद करूँगा, क्योंकि ये एक इस्लाम के रुकन को बातिल करार देना है। वो ये कहते थे कि ये ज़कात तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ खास थी, अल्लाह के नबी दुनिया से चले गए, आप खलीफा के लिए हक नहीं कि वो ज़कात को वसूल करे। वो ज़कात की फर्जियत के इनकारी नहीं थे, ज़कात की फर्जियत को मानते थे, लेकिन वो कहते थे कि ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ खास है, और ये नबी अलैहिस्सलाम दुनिया से चले गए हैं, लिहाजा अब ज़कात जो है वो खलीफा को नहीं देंगे हम। ये एक उनका यानी कि एक मौकफ था। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनके खिलाफ जिहाद का ऐलान किया। हज़रत उमर खड़े हो गए, फरमाने लगे कि अल्लाह के रसूल के खलीफा, क्या आप इनके साथ जिहाद करोगे? नमाज भी पढ़ते हैं, ला इलाहा भी पढ़ते हैं। तो उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, मैं अगर ये नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर एक बकरी का बच्चा या एक वो रस्सी जिससे बकरी बांधी जाती है, अगर वो भी देते थे और मुझसे रोकेंगे तो मैं इनके खिलाफ जिहाद करूँगा। और एक हदीस के अंदर फरमाया कि मैं इनके खिलाफ जिहाद करूँगा जिन्होंने नमाज और ज़कात में फ़र्क किया, यानी नमाज को फ़र्ज़ मानते हैं और ज़कात को फ़र्ज़ नहीं मानते। तो हज़रत उमर फरमाते हैं कि जब अबू बकर सिद्दीक के ये अल्फाज सुने तो अल्लाह ने मेरा सीना भी खोल दिया और मैं भी उनके खिलाफ जिहाद करने पर अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मुआफ़िक हो गया और उनकी तायीद करने वाला बन गया। आगाज़ में इख्तिलाफ हुआ है सहाबा के दरमियान इस मसले पर, लेकिन उसके बाद तमाम सहाबा का इस पर इजमा है और इत्तेफाक है। लिहाजा जो ज़कात देगा रजामंदी से, खुशी से, उसको उसका अजर मिलेगा। मुताजिरन बिहा, यानी अजर की तलाश में, सवाब की नीयत से, फला हुआ जो हुआ तो उसके लिए अजर है। ओमन मना, और जो रोकेगा, फइन्ना आखिदूहा, पर बेशक हम उसे पकड़ने वाले हैं, उसे ज़बरदस्ती लेने वाले हैं। आखिदूहा हाज़िर मफूल है, हाज़िरिया मफूल है, और आखिदू फेल फाइल है। वशत्र माली ही ये भी मफूल है, वशत्रा माली ही ये भी मफूल है, मंसूब इस वजह से है, और माली मुदाफ इज़मीर मुदाफिल है। हम बेशक उससे लेने वाले हैं ज़कात को और आधा माल उसका लेने वाले हैं, वशत्रा माली और उसका आधा माल लेने वाले हैं। मतलब अगर वो नहीं देगा तो हम उसका आधा माल लेंगे बतौर एक जुर्माने के, बतौर एक सजा के। अजमतन मिन अजमाती रब्बीना, ये हकीकत में ताकीद और फरीजा है, हकीकत में ताकीज और फरीजा है, मिन अजमात रब्बीना, हमारे रब के फराइज में से, हमारे रब के जो मुअक्कद अहकाम हैं ताकीद किए गए और फराइज हैं उनमें से एक फरीजा है। ला यहिल्लु लि आलि मुहम्मद मिन शय, इसमें से आले मोहम्मद के लिए कुछ हलाल नहीं है, इसके लिए इसमें से आले मोहम्मद के लिए कुछ हलाल नहीं है, यानी जक़ात में से आले मोहम्मद के लिए जक़ात और सदक़ात जो है ये जायज नहीं है। एक दूसरी हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया, नहनु आल मुहम्मद ला यहिल्लु ला तहिल्लु लना सदका। हजरत हसन या हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा में किसी ने एक खजूर जो है बैतुल माल में से या सदके की खजूर उठा के उन्होंने मुंह में डाल ली थी, बच्चे थे,
अल्लाह के नबी ने उंगली मार के उनके मुंह से निकाल दी, फरमाया नहनु आलु मोहम्मद ला तहिल्लु लना सदका, हम आले मोहम्मद के लिए सदका और जकात के माल खाना हलाल नहीं है, जायज नहीं है। अफसोस की बात तो ये है कि आज हमारे माशरे के अंदर जो अपने आप को आले रसूल कहने वाले, सैयद जादे कहने वाले, सबसे ज्यादा लोगों के माल और जकात हड़प करने वाले वही होते हैं। सबसे ज्यादा अपने लोगों के माल हड़प करने वाले, जकात खाने वाले वही होते हैं जो अपने आप को सैयद कहते हैं। हम कहते हैं दो हाल से खाली नहीं, अगर ये सैयद वाकई सैयद हैं तो फिर ये जकातें और ये सदकात और ये चीजें क्यों ले रहे हैं लोगों से, ये जो अतिये ले रहे हैं, और अगर ये सैयद नहीं है फिर ये झूठ बोल रहे हैं। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने दावा किया, मन इदा गैर अभी ही वह आलम हुआ, कि जिसने अपने बाप के अलावा किसी दूसरे की तरफ अपनी निस्बत की और वो जानता भी है, फरमाया फल जन्नत वाली हराम, उस पर जन्नत हराम है, उस पर अल्लाह ने जन्नत को हराम कर दिया। इतनी बड़ी वईद है, इतनी बड़ी वईद है, लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि ये लोग जो है इस चीज की परवाह नहीं करते, जो चाहता है अपना नसबनामा बदल लेता है, शोहरत के लिए, जाती मकासद के लिए, दुनियावी अगराज के लिए अपना नसबनामा बदल कर, कि जी अगर मेरा घटिया खानदान है वो समझता है ना, तो मैं अगर आगे निकलूंगा तो लोग मुझे क्या कहेंगे, लिहाजा वो आगे जब निकलता है थोड़ी शोहरत मिलती है तो अपना खानदान बदल लेता है, सैयद लिख लेते हैं, सैयद फुलां नक्शबंदी साहब, सैयद फुलां साहब, लो जी अब सैयद साहब है, सल्यूट करो इनको। लेकिन क्या सैयद नाम रख के शराब पीना और ये सारे काम, ये इसलिए सैयद नाम बनाया हुआ है? बड़ी अजीब बात है ये, तो नाम रखने से खाली इजाजत नहीं मिल जाती कि बंदा जो चाहे वो करता फिरे। तो इसको अहमद और अबू दाऊद और नसाई ने रिवायत किया, वसहा उल हाकिम, इमाम हाकिम ने इसे सही करार दिया, अल्लाह का शाफी कौला बिही अला सबूती, और इमाम शाफी ने अपने कौल को इसके साबित होने पर मुअल्लक किया है। वो कहते हैं कि मेरा कौल भी यही है लेकिन इस शर्त पर कि ये सही हदीस साबित, ये हदीस जो है वो साबित हो तो फिर जो है मेरा मौका भी यही है जो हदीस के मुताबिक है, लेकिन अगर हदीस सही साबित नहीं है तो फिर ये जायज नहीं। इस हदीस से उलमा ने मुख्तलिफ किस्म के इस्तदलालात किए। एक तो इस हदीस से ये इस्तदलाल किया गया है कि दो जो खलीत माल हैं जानवर, उनको उनको जो है वो अलहदा नहीं किया जाएगा, और अगर अलहदा है तो उनको जोड़ा नहीं जाएगा, और दूसरी बात यह है ताकि जोड़ने से जो है वो माल कम, ज़कात कम हो उसके ऊपर। इसी तरह दूसरी बात यह है कि जो रजामंदी से ज़कात देता है उसको उसका अजर मिलता है, और जो नहीं देता उससे ज़बरदस्ती ज़कात ली जाएगी और उसका हिसाब अल्लाह पर है, अल्लाह उसको अजर दे या ना दे। यानी पहले शख्स के लिए अजर हतमी और लाजमी है कि अल्लाह उसको देगा अगर उसकी नीयत खालिस है, लेकिन दूसरा शख्स जिससे ज़बरदस्ती ज़कात ली गई है उसका अजर फिर हिसाब अल्लाह पर है, अल्लाह चाहे तो उसको दे, चाहे उसका मुआवजा करे, चाहे उसकी पकड़ करे, जो भी है, लेकिन ज़कात उससे ज़बरदस्ती ली जाएगी, ज़कात उससे ज़बरदस्ती ली जाएगी। इसी तरह इस हदीस से बाद उलमा ने इस्तदलाल किया है कि माली जुर्माना किसी को डाला जा सकता है, किसी को माली जुर्माना जो है वो डाला जा सकता है, लेकिन बाद उलमा ने कहा कि ये खास है सिर्फ ज़कात ना देने वालों के लिए, इसको उमूमी कर लेना, माली जुर्माना किसी भी फरीजे को अदा ना करने पर डालना ये मुनासिब और सही नहीं है, अफजल यही है कि सिर्फ ज़कात के साथ इसको खास रखा जाए, और ताज़ीरी सजा माली अंदाज में देना ये मुनासिब नहीं है, ताज़ीरी सजा माली तौर पर डालना किसी पर ये सही नहीं है। अलबत्ता ये है कि अगर कोई ज़कात रोकता है तो इस हदीस पर अमल करते हुए उससे उसका माल लिया जा सकता है, लेकिन बाद उलमा कहते हैं कि किसी सूरत में भी माली जुर्माना डालना ये जायज़ नहीं है, हत्ता कि ज़कात अगर कोई नहीं देता तो उससे सिर्फ ज़कात ली जाएगी, उससे उसका माल आधा नहीं लिया जाएगा। उनके यहाँ वो हदीस जो है इस हदीस में कलाम है, जैसे हमने जिक्र किया, जिनके यहाँ ये हदीस सही नहीं वो कहते हैं कि माली जुर्माना किसी सूरत में नहीं हो सकता, और जिनके यहाँ हदीस सही है उनके आगे दो ग्रोह हैं, बात सिर्फ ज़कात पर इसको मुअल्लक करते हैं कि अगर ज़कात नहीं देगा तो फिर उसका आधा माल लिया जाएगा बतौर सजा के, माली सजा के, लेकिन बास कहते हैं कि नहीं, उमूमी किसी भी जुर्म के पदाश में किसी भी फरीजे को छोड़ने पर उसको माली सजा जो है वो हाकमे वक्त को अदा लगा सकता है और दे सकता है। लेकिन सही बात यह है कि ज़कात के अलावा किसी और जुर्म पर जो है वो सजा माली डालना, इसकी बजाय अगर कोई और सजा मुनासिब हो तो वो डाल लेना ज्यादा बेहतर है। इसके बाद हमारे पास जो हदीस है, हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा कानत लका मियता दिरहम, जब तुम्हारे पास दो दिरहम हो, वहाला अलैहिल हौल, और उस पर साल गुजर जाए, फफीहा खमसतु दराहिम, उसमें पांच दराहिम है, वलैसा अलैका शैउन, और इसके अलावा तेरे ऊपर कोई चीज नहीं, हत्ता यकून लका इशरून दिनार, हत्ता के तुम्हारे पास जो है वो 20 दिनार हो, वहाल अली अल हौल, और उसमें साल गुजर जाए, अगर साल गुजर गया और 20 दिनार आपकी मलकियत में पड़े हैं, फफीहा निस्फ दिनार, तो उसमें आधा दिनार है, फफीहा निस्फ दिनार, तो उसमें जो है वो आधा दिनार है। और आगे फरमाया फमा ज़ादा,
जो ज्यादा हो जाए फबी हिसाबी दारी का, तो उस हिसाब से वो निकाला जाएगा। वली सफी माली जकातुन, और नहीं है माल में जकात, हत्ता यहूल अलैहिल हौलु, हत्ता कि उस पर जो है वो साल गुजर जाए। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया है, वह हुआ हसन, और वह हदीस हसन है, ये आपसे इब्ने हजर की तरफ से हुक्म है। वक़द इख्तलफू फी रफ़, इस हदीस के मरफू और इसके मुरसल होने में इख्तिलाफ है, इस हदीस के मरफू और मुरसल होने में इख्तिलाफ है। बाद रावी इसको मौकूफन हजरत अब्दुल्ला से रिवायत करते हैं, और बाद इसको मरफूअन हजरत अली से रिवायत करते हैं। इस वजह से इख्तिलाफ हुआ है कि क्या ये मुसनदे अब्दुल्ला से है या मुसनदे यानी अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन उमर की मुसनद में से उनकी हदीस है या हजरत अली की है। तो बाद उलमा कहते हैं कि ये सही मौकूफ हजरत अब्दुल्ला बिन उमर का कौल है, बाज कहते हैं कि ये मरफू हजरत अली से है। इस मसले के अंदर इख्तिलाफ मौजूद है। अब्दुल्ला इब्ने उमर की जो हदीस है, जिसकी तरफ मुसन्निफ ने यहाँ नीचे इशारा किया है, कहते वाली तिरमजी, और तिरमजी के यहाँ अन इब्ने उमर अब्दुल्ला बिन उमर से है, मन इस्तफादा मालन फला ज़कात अलैही। यानी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मानते हैं कि जो माली साल के दौरान हासिल हो, यानी जो माल साल के दौरान हासिल हो, फला ज़कात अलैही, तो उस पर कोई ज़कात नहीं, हत्ता यहूल अलैहिल हौलु, हत्ता कि उस पर साल जो है वो पूरा हो जाए। वर राजु वक्फहु, और सही बात यह कि ये मौकूफ है अब्दुल्ला इब्ने उमर पर, अब्दुल्ला इब्ने उमर पर ये मौकूफ हदीस है। और ये जो अब्दुल्ला इब्ने उमर की हदीस है, इसमें भी कलाम है, इसमें भी कलाम है, और सही बात यह है कि हदीस ये ज़ईफ है, हदीस ये ज़ईफ है। इसकी सनद में अब्दुर्रहमान बिन जैद बिन असलम है, जो कि ज़ईफ है, अब्दुर्रहमान बिन जैद बिन असलम, अब्दुर्रहमान बिन जैद बिन असलम रावी है हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की हदीस में, जिसकी वजह से हदीस ये ज़ईफ है, जिसकी वजह से हदीस ये ज़ईफ है। लेकिन जो पहले वाली हदीस है, जो हजरत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, इसके शवाहिद मौजूद हैं, इस हदीस के शवाहिद मौजूद हैं मरफू अहदीस से, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की, जिसके अंदर दीनार का जिक्र है, और 20 दीनार पर ज़कात है, और 200 दिरहम पर है, और इसी तरह जो है वो साल गुजरने की शुरूत है। ये दीगर सही अहदीस से भी साबित हैं, इस वजह से उसके मुताबिक और शवाहिद मौजूद हैं। शायद शवाहिद की बुनियाद पर हाफिज़ इब्ने हजर ने इसको हसन करार दिया, शायद शवाहिद की बुनियाद पर हाफिज़ इब्ने हजर ने इसको जो है वो सही हसन करार दिया है। और सही बात यही है कि हसन दर्जे की रिवायत इंशाल्लाह है। और इस हदीस हमें फ़ायद क्या मिलते हैं, फ़ायद ये मिलते हैं कि दिरहम में 200 दिनार है निसाब, और दिनार में 20 दिनार हैं, और उसके बाद जो है इसके साल गुजरना इन पर शर्त है। और अगर माल को साल पूरा नहीं हुआ, तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की हदीस से ये पता चलता है कि उस पर ज़कात नहीं जब तक उस पर साल पूरा ना हो जाए। लेकिन हमने कहा कि हदीस सही नहीं, अलबत्ता माना इसका सही है, क्योंकि दीगर हदीस से ये साबित होता है कि साल पूरा होना ये शर्त है, साल पूरा होना शर्त है। बाद उलमा कहते हैं कि जो मुनाफा हासिल हुआ है उसको साथ मिला ले, लेकिन हमने कहा कि राज्य यही है कि साल पूरा हुआ है तो ठीक है, वगरना उसको अगले साल जो है जब साल पूरा होगा तो उसकी अलग ज़कात निकालेगा, और जो असल माल उसके पास पहले से मौजूद है उसकी ज़कात जो है वो अलग निकालेगा। यहाँ एक और बात है, और वो ये है कि जो दिरहम दिनार होते हैं, इससे एक फायदा उलमा ने यह भी अखज़ किया है कि जो दिरहम और दिनार होते हैं उसके अंदर ये नहीं होता कि अगर 200 दिनार से ऊपर चला गया है तो फिर उसमें ज़कात नहीं ऊपर वालों पे, ऐसा नहीं है। ये एक मसला काबिले वजाहत है और ज़ूरी वजाहत है जो आप ज़हन में ज़हन नशीन कर लें, और वो ये है कि जैसे बकरियों के अंदर, गायों के अंदर जब तक अगला अदद ना आ जाए तब तक सिर्फ पहले अदद पर ज़कात है। मसलन हमने कहा कि बकरियाँ जो हैं अगर वो 40 से 120 तक चली जाएँ तो उस पर एक एक बकरी है, और अगर 200 हो जाए तो फिर 2 बकरियाँ हैं, 300 हो जाए तो 3 बकरियाँ हैं। वहां जब तक अगला अदद पूरा ना हो जाए तब तक पहले अदद वाली ज़कात देंगे, दरमियान वाला जो अदद है उस पर ज़कात नहीं होती। मसला समझ गए आप लोग, आप मसला समझ गए? यानी बकरियों, ऊंटों और जो गायें हैं उनमें जब तक अगला अदद पूरा ना हो जाए पहले अदद वाली ज़कात दी जाएगी, दूसरी बकरी नहीं शामिल होगी या कुछ इजाफी रकम नहीं दी जाएगी। लेकिन पैसों के अंदर अगर 200 दिनार से ऊपर चले गए हैं तो ऊपर वालों की भी ज़कात दी जाएगी। ये बकरियों और गायों वाला मसला नहीं है कि जब तक अगला अदद हदीस में जो जिक्र है वो पूरा ना हो तो आप तब तक ज़कात नहीं देंगे, ऐसा नहीं। दिनार के अंदर, दिरहम के अंदर 200 दिरहम है और 20 दिनार है, अगर इसकी बराबर कीमत इंसान के पास है या इससे ज्यादा है तो वो ज्यादा की भी ज़कात निकालेगा और इसकी भी निकालेगा, ये मतलब हरगिज नहीं है। यही मतलब है कि अगर वो इससे ज्यादा हो तो फिर उसके हिसाब से निकालेगा। फमा ज्यादा फबी हिसाबी दालिका, मतलब जो दरमियाना अदद है वो भी अकाउंट किया जाएगा, इसके बाद वाला। बकरियों के अंदर हम दरमियान वाला नहीं करते, 120 से अगर ऊपर अगले अदद तक पूरी नहीं होती, मसलन 200 है, 200 से नीचे नीचे है तो सिर्फ एक बकरी होगी, डेढ़ बकरी नहीं होगी,
या ऊपर कोई पैसे नहीं लिए जाएंगे, लेकिन दिरमों दिनार नकदी के अंदर जब पूरे निसाब को माल पहुंच जाए तो ऊपर वाला जितना भी होगा, ये नहीं कि 200 फिर 400 फिर 600 हो फिर 800, ऐसा नहीं, या दिनार 20 है 40 हो फिर 60 हो फिर 80 हो फिर इस तरह नहीं। अगर अगर 20 दिनार से ऊपर चले गए हैं कीमत, तो आप जितनी ऊपर है सब पे ज़कात निकालेगा, नीचे है तो फिर नहीं निकालेगा। ये असल मसला है वक्स का, यानी वक्स जो अदद दरमियाना होता है। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं लैसा फिल बकरी अल अवामिली सदकतुन, कि जो गायों में अवामिल यानी काम करने वाले, आमिल होता है, हमने पीछे भी पढ़ा आमिल ज़कात वसूल करने वाले को भी कहते हैं, और ये आमिला या अमलु, आमिल से इस्म फाइल, आमिला या अमलु अमल करना, और उससे अल आमिलु मुफरद है और उसकी जमा अवामिल है, और अवामिल जो अमल करने वाले, मतलब जो बैल होते हैं जिन बैलों को जूता जाता है, मतलब पानी निकालने के लिए, हल चलाने के लिए, या बैलगाड़ी के लिए, या किसी और रेड़ी वगैरह चलाने के लिए, वो इसमें शामिल नहीं, उन पे ज़कात नहीं है। लैसा फिल बकरी, गायों में अल अवामिल जो हैं काम करने वाले, बैल वगैरह खेती बाड़ी करने के लिए, उन पे ज़कात नहीं है, उन पे जो है वो ज़कात नहीं है। इस हदीस की सनद इंशाल्लाह हसन है, इस हदीस की सनद राज्य कौल यही है, इसमें भी इख्तिलाफ मौजूद है, लेकिन सही बात यह है कि हदीस की सनद जो है वो हसन है, क्योंकि अबू इसहाक सबी के बारे में कलाम है कि क्या उनका जुहैर बिन मुआविया से समा, जुहैर बिन साबी मुआविया ने उनसे समा पहले किया है या बाद में किया है, क्योंकि इनको इख्तलात हो गया था, अबू इसहाक सबी जो हैं इनको इख्तलात हो गया था आखिरी उम्र में, तो इख्तलाफ इस बात में है कि जुहैर बिन मुआविया ने इनसे पहले सुना या बाद में सुना है। तो सही बात यह है कि इनकी मुताबत मौजूद है, यानी जिन्होंने इनसे पहले भी सुना है, एक दूसरे रावी हैं आसिम बिन दमरा, आसिम बिन दमरा ने इख्तलात से पहले सुना है और जुहैर बिन मुआविया ने बाद में सुना है, लेकिन ये रिवायत जुहैर बिन मुआविया कर रहे हैं, लेकिन उनकी मुताबत जो है वो आसिम बिन दमरा भी करते हैं, इस वजह से हदीस इंशाल्लाह हसन दर्जे की है, हसन दर्जे की रिवायत है। और इस हदीस से मसला क्या साबित हो रहा है, इस हदीस से मसला ये साबित हो रहा है कि जो गाय के अंदर जो बैल होते हैं जिनको जूता जाता है पानी के लिए या दीगर कामों के लिए, हल चलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उन पर ज़कात नहीं है। इसी तरह अगर कोई ऊँटों के अंदर है, ऊँटों के अंदर भी वही है और दीगर जानवरों के अंदर भी, यानी किसी बंदे ने अगर सिर्फ अपने जाती इस्तेमाल के लिए रखे हुए हैं, हल चलाने के लिए या पानी निकालने के लिए या बैलगाड़ी के लिए, तो उन पर, उन जानवरों पर जो है वो ज़कात नहीं है। ये मसला है जो हदीस से हमें अखज होता है और जो साबित होता है। हजरत अमर बिन शुएब नबी अनजद्दी से रिवायत है, वो बयान करते हैं अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस सहाबी रसूल से, सहाबी इब्ने सहाबी हैं, अन्ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा, बेशक रसूल सल्लम ने फरमाया, मन वली यतीम लहू मालुन फलयतजिर लहू वला यतरुकु हत्ता ताकुल सदका, कि जो किसी यतीम के माल का वारिस हो, फलयतजिर लहू, उसे चाहिए कि वो उसकी तजारत करे, यानी अगर किसी के पास यतीम का माल है तो उसको खाता ना रहे और खिलाता ना रहे यतीम को, बाद में कह के वो तो सारा खा गया, बच्चा ही, बच्चे की फीसों पे अदा हो गया, फला हो गया, उस माल को तजारत के लिए लगाए ताकि उसका माल बढ़े, ताकि उसका माल जो है वो बढ़ जाए, ताकि उसका माल जो है वो बढ़ जाए। फरमाया कि मन वाली यतीमन, जो यतीम का सरबरा बने, सरप्रस्त बने या मुतवल्ली बने या वाली बने, लहू मालुन, ये यतीम के साथ इसका ताल्लुक है, उसका माल हो, उसका माल हो, लहू मालूम, उसका माल हो, फलियत तजर्बी, पर चाहिए कि वो उसकी तजारत करे, उसको तजारत में लगाए, वला यात्रों को हत्या ताकुल सदका, और ना उसे छोड़ दे हत्या ताकुल लहू, हत्या के खा जाए उसको सदका, यानी ज़कात। इस हदीस को यहाँ क्यों जिक्र किया गया किताबो ज़कात के अंदर, कौन आपने से बताएगा? सर, जो माल तजारत में वो, उसका यतीम का माल तजारत में लगेगा तो उस पर भी तो ज़कात फिर होगी ना? नहीं, यहाँ इस हदीस को यहाँ जिक्र करने का क्या मकसद है? तजारत की बात नहीं हम कर रहे हैं यहाँ, तजारत तो ये कि तजारत करे वो, लेकिन इसको अगर तजारत नहीं करता तो फिर इसका क्या हुक्म है? इसके यहाँ जिक्र करने का हदीस क्या मकसद है? क्योंकि उसके पास माल है तो उस पे हर साल जब ज़कात निकलती रहेगी तो उसका माल कम होता रहेगा। तो इसका नहीं, मैं जो जिस जो मसले पर आपको ले जाना चाह रहा हूँ आप लोगों को, वो आप नहीं बयान कर रहे हैं, यानी एग्जैक्ट आप वो मसला बयान करें वो फायदा, और वो ये है कि यतीम का माल भी अगर निसाब को पहुंचता है तो उस पर भी ज़कात है, ये है, आप एग्जैक्ट जो जवाब है वो बताएं कि यतीम का माल भी अगर निसाब को पहुंच रहा है, उस पर साल पूरा हो चुका है, तो उस पर भी ज़कात है। दलील क्या है? हत्ता ताकुल औ सदका, कि कहीं उसको सदका ही ना खा ले, यानी ज़कात अदा कर करके वो कम होता रहे।
इस हदीस को उलमा ने, उन उलमा ने इस्तेमाल किया है जो कहते हैं कि जो यतीम है उसके माल पर ज़कात है और उसका सरबरा और उसका वाली जो है वो ज़कात को निकालेगा। लेकिन इस हदीस में कलाम है, इस हदीस में जैसे आपने इबन हजर ने जिक्र किया रवाहु तिर्मिजी व दारकुतनी, इसे तिर्मिजी और दारकुतनी ने रिवायत किया है, व इसनादु ज़ईफ, और इसकी इसनाद ज़ईफ है, वला हु शाहिदुन मुरसल, लेकिन एक मुरसल हदीस इसकी शाहिद है क्योंकि इमाम शाफी ने उसे जो है वो रिवायत किया है। लेकिन सही बात यह है कि अगरचे ये मरफूअन हदीस में कलाम है क्योंकि इसमें अब्दुल मलिक बिन अब्दुल अजीज बिन जुरैज इब्ने जुरैज, अब्दुल मलिक बिन अब्दुल अजीज इब्ने जुरैज, ये अपने दादा की तरफ मंसूब हैं क्योंकि रावियों को कभी उनके दादा की तरफ मंसूब कर दिया जाता है, कभी वालिद की तरफ। तो इब्ने जुरैज असल में अब्दुल मलिक इब्ने अब्दुल अजीज इब्ने जुरैज रावी हैं जो कि मुदल्लिस हैं और इस हदीस को अनाना के साथ रिवायत कर रहे हैं, इस हदीस को अमर बिन शुएब से अनाना के साथ रिवायत कर रहे हैं, जिस वजह से हदीस की सनद में कलाम है। लेकिन सहाबा इकराम के अकवाल इसकी तायद करते हैं, सहाबा इकराम के अकवाल और जो उमूमी ज़कात के दलाइल हैं वो इसकी तायद करते हैं, लिहाजा इसके शवाहिद मौजूद हैं। लिहाजा सनद हदीस की अगरचे ज़ईफ है लेकिन मसला साबित है, मसला दीगर सहाबा के अकवाल से, दीगर सहाबा के फतावाजात से और दीगर जो उमूमी ज़कात के दलाइल हैं उनसे मसला साबित है, और वो ये है कि अगर यतीम का माल ज़कात को पहुंच चुका है और निसाब पूरा हो चुका उस पर, तो वाली और सरबरा उसमें से ज़कात निकालेगा। वाली और सरबरा जो है, जो उसका यतीम का मुतवल्ली बना है, उसका निगरान बना है उसके माल का, और उसका वो उसका चचा है या उसका कोई भी दादा है या कोई भी है, वो उसके माल में से ज़कात जो है वो निकालेगा, उसके माल में से ज़कात जो है वो निकालेगा। क्योंकि हमने ये शुरू में मसला इस वजह से पढ़ा था कि गैर बालिग पर क्या ज़कात है कि नहीं, तो साहब जरा यतीम दो हाल से खाली नहीं होता, या तो बालिग है या गैर बालिग है। अगर बालिग है तो फिर तो उसको सरपरस्ती की जरूरत नहीं, उसको सरपरस्ती की जरूरत नहीं, वो बालिग है तो वो खुद अपने माल में तसर्रुफ का हक रखता है। ये बुलूगत से पहले का मसला है कि अगर वो बुलूगत को नहीं पहुंचा तो फिर क्या उसके माल में से ज़कात निकाली जाएगी कि नहीं। तो सही बात यह है कि ये माल पर हक है, ये इंसान पर हक नहीं कि वो बालिग होगा तो फिर उसकी ज़कात ली जाएगी। जैसे कि हमने ये मसला इख्तिलाफ के साथ, राज्य के साथ, हमने दलाइल के साथ ये शुरू में हमने पिछले लेक्चर में पढ़ लिया है कि गैर बालिग और मजनून जो पागल है उस पर राज्य कौल के मुताबिक ज़कात है, क्योंकि ज़कात के उमूमी दलाइल जो हैं उनसे इस्तिस्ना नहीं है किसी का, क्योंकि ये माल का हक है। तो खदु मिन अग्नियाइहिम व तुरद्दु अला फुकराइहिम, वहां अग्नियाइहिम कहा है, ये नहीं कहा उनके बालिग और जो मुकल्लफ है उनसे, बल्कि कहा गनी, गनी है तो फिर जो भी है उसे लिया जाएगा, चाहे बच्चा है चाहे मजनून है चाहे कोई भी है। तो इस वजह से अगरची हदीस की सनद ज़ईफ है क्योंकि इसमें अपने जुरैज रावी जो है वो मुदल्ले से अनाना के साथ रिवायत कर रहा है, लेकिन साहबा के अकवाल और अमूमी ज़कात की फर्जियत के दलाइल इसकी तईद कर रहे हैं, लिहाजा मसला साबित है अगरची हदीस की सनद में कला। इंशाल्लाह उम्मीद है क्लियर है मामला। इसके बाद अगली हदीस की तरफ चलते हैं। वान अब्दुल्लाह इब्न अबी औफा, अब्दुल्लाह इब्न अबी औफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनका तारुफ पहले हम कर चुके हैं, बयान करते हैं, फरमाते हैं कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा आताहु कौमुन बिसदाकतिहिम, जब अल्लाह के नबी के पास कोई कौम या कोई लोग अपनी ज़कात लेकर आते तो काला, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो हैं वो फरमाते थे अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहिम, अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहिम, ऐ अल्लाह इन पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। मुत्तफ़क़ुन अलैह, ये मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, और ये असल में कुरान करीम की उस आयत की तरफ इशारा कर रही हदीस, कुरान करीम की उस आयत की तरफ इशारा कर रही है जिस आयत में अल्लाह ताला फरमाता है खुद मिन अमवालिहिम सदकतन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्लि अलैहिम इन्न सलातका सकनुन लहुम वल्लाहु समीउन अलीम, सूरह तौबा की आयत नंबर 103 है। सूरह तौबा की आयत नंबर 103 में इस हदीस का पस मंजर है, जो ये असल में उसकी तरफ इशारा कर रही हदीस की तरफ। अल्लाह ताला फरमाता है कि खुद मीनम वाली इन सदकतन, ए नबी इनके मालों से ज़कात लो, तुताहिरुहुम जिससे आप इनको पाक करें, व तुज़क्कीहिम और इनका तज़किया करें बिहा इसके साथ, वसल्ले अलैहिम और इनके लिए दुआ करें, वसल्ले अलैहिम और इनके लिए साथ दुआ करें। अल्लाह के नबी क्यों दुआ करते थे, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है, वसल्ले अलैहिम और इनके लिए दुआ करें, इन्ना सलाता का सकनुल्लाहुम, बेशक आपका दुआ करना ये इनके लिए आराम का सबब है, सुकून का सबब है। नबी की दुआ जो है वो कबूल होती है, तो जब आप इनके लिए रहमत की, अल्लाह के करम की दुआ करेंगे, अल्लाह ताला की रहमतों और बरकात की, तो अल्लाह इनके मालों के अंदर बरकत पैदा कर देगा। और ये उन लोगों के बारे में जो खुशी खुशी से अपनी ज़कात देते हैं, जैसे हमने पीछे हदीस पढ़ी, उनके लिए अजर है, उनके लिए सवाब की नीयत करते हैं तो उनके लिए अजर है। तो
आप देखें नबी अलैहिस्सलाम के जमाने के अंदर जो ज़कात लेकर आते थे, सदकात अल्लाह के नबी उनके लिए दुआएं करते थे और इस वजह से वो खुशी खुशी से लेकर आते थे ताकि वो नबी की दुआ लेने के लिए खुशी खुशी अपना माल जमा करवाए। ये असल इसमें हिकमत थी ताकि नबी की दुआ भी उनको मिल जाए, उनके मालों में बरकत भी पैदा हो जाए और दूसरा ये है कि वो नबी की दुआ की वजह से अपने सदकात और अपने ज़कात जो है वो लाकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करें। तो ये है सूरह तौबा की आयत नंबर 103 में फरमाया वसल्ले अलैहिम, और इनके लिए दुआ करें, इन्ना सलाता का सकन उल्लाहुम, बेशक आपका दुआ करना इनके लिए आराम का सबब है, सुकून का सबब है, वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला बहुत ज्यादा सुनने वाला और बहुत ज्यादा जानने वाला है। तो ये इस आयत की तरफ इशारा इस हदीस के अंदर कि जब आप पर आपके पास कोई कौम अपने सदकात या ज़कात लेकर आते तो अल्लाह के नबी उनके लिए ये दुआ करते थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो है वो उनके लिए दुआ करते थे। तो इसका मतलब ये है कि लफ्ज सलात का इस्तेमाल जो है वो गैर अंबिया पर भी जायज़ है, लफ्ज सलात का इस्तेमाल गैर अंबिया पर भी जायज़ है, लेकिन उससे मुराद रहमतें नाजिल करना होगा। जब हम किसी आम बंदों पर सलात का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो उससे मुराद अल्लाह की रहमतें नाजिल, अल्लाह की रहमतें नाजिल, लेकिन जब नबी पर लफ्ज सलात बोला जाता है तो उससे दो मुराद, तीन माने मुराद हो सकते हैं। एक तो ये है कि अल्लाह उस अल्लाह ताला की रहमतें नबी पर हों, अल्लाह ताला की बरकत हों, और दूसरा उसका माना, दो माने हो सकते हैं। दूसरा माना ये है कि अल्लाह ताला का फरिश्तों के सामने अपने नबी की तारीफ करना, अल्लाह का फरिश्तों के सामने अपने नबी की तारीफ करना मुराद है, तो ये मकसूद है। लेकिन जब नबी किसी के लिए सलात किसी पर पढ़ते हैं तो मुराद उसके उनके लिए रहमत और बख्शिश की, अल्लाह ताला से दुआ करना, दरजात की बुलंदी की, बख्शिश की, रहमत की और रहम और बरकत की दुआ करना, ये असल में मकसूद है। बल्कि हदीस के अंदर आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बकायदा हजरत अब्दुल्लाह बिन अबी औफा जो हैं हदीस के रावी, इनके लिए अल्लाह के नबी ने दुआ की है, इनके लिए दुआ की है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले अबी औफा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले अबी औफा, के अल्लाह अबू औफा की आल पर जो है वो रहमत नाजिल फरमा, अबू औफा की आल पर जो है वो रहमत नाजिल फरमा। और इसको जो है वो इमाम तहावी ने अपनी किताब के अंदर शरुमानी लाथार के अंदर नकल किया अपनी सनद के साथ इस रिवायत को, जिसमें आले अबी औफा का जिक्र है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले अबी औफा, इसको इमाम तहावी ने शरुमानी लाथार के अंदर नकल किया अपनी सनद के साथ इस किस्से को या इस वाक्य को कि जब वो ज़कात लेकर आए तो अल्लाह के नबी ने उनके लिए दुआ की, फरमाया अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले अबी औफा, के अल्लाह आले अबी औफा पर जो है वो अपनी रहमत और अपनी बरकत जो है उनका नुज़ूल फरमा। लेकिन ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के साथ खास था, इसके बाद ये नहीं कि लोग नबी की कब्र पर जाके नजराने पेश करें ताकि अल्लाह के नबी की दुआ ले लें, ऐसा नहीं है, सहाबाए किराम ने ऐसा नहीं किया, ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के साथ खास है क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बाद सहाबा ने ऐसा नहीं किया। इसके बाद हमारे पास जो हदीस है हजरत अली की, वान अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न अल अब्बास सअला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजील सदकतिही क़ब्ल अन तहिल्ला फरख़स लहू फी ज़ालिका। हज़रत अली फरमाते हैं कि हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब अल्लाह के नबी के चचा जो कि फतह मक्का से पहले मुसलमान हो गए, फतह मक्का से पहले ही मुसलमान हो गए थे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी से उन्होंने सवाल किया, हज़रत अली बयान कर रहे हैं, हज़रत अब्बास ने अल्लाह के नबी से सवाल किया फी ताजीली सदकाती अपनी ज़कात पहले निकालने के बारे में, ताजील कहते हैं जल्दी करना, अज्जला युअज्जिलु ताजील, अज्जला युअज्जिलु ताजील बाब तफ़ील से है, सर्रफ़ा युसर्रिफ़ु तसरीफ़ जैसे है, इसका माना होता है जल्दी करना, और अगर हो हमजा के साथ, अगर हमजा के साथ हो फिर माना होता है लेट करना, लेट करना, मुअख्खर करना, अगर हो अज्जला युअज्जिलु ताजील ता हमजा आगे जीम या लाम जिसको अजल भी कहते हैं इला अजल मुसम्मा फिर होता है लेट करना, और अगर आइन के साथ हो अज्जला युअज्जिलु ताजील इसका माना जल्दी करना है। तो आप देखें आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि अरबी जुबान में जो मखारिज हैं इनका कितना इनका अमल दखल है मानी के अंदर। अगर आप अज्जला युअज्जिलु पढ़ें इसका माना होता है लेट करना, और अगर आप अज्जला युअज्जिलु ताजील आइन के साथ पढ़ें तो माना जल्दी करना, जमीन आसमान का फर्क है माने। इस वजह से तजवीद और मखारिज सीखना और बहुत बड़ा अहम है खुसूसन कुरान करीम की तिलावत के वक्त। तो ये मसला जो चल रहा है हजरत अब्बास ने अल्लाह के नबी से सवाल किया फी ताजीली सदकत अपनी ज़कात वक्त से पहले निकालने के बारे में, कबल अन तहिल्ला कबल इसके कि उस पे साल पूरा हो या वक्त पूरा हो, फरख़स लहू फी ज़ालिका तो अल्लाह के नबी ने उनको रुख्सत दे दी। इसे तिर्मिज़ी ने और हाकिम ने रिवायत किया, इस हदीस की सनद में कलाम है लेकिन राजे ये है कि हदीस हसन दर्जे की है। इस हदीस को इमाम बगवी ने, शेख अहमद शाकिर ने, शेख अल्बानी ने और इब्ने बाज ने और कई उलमा ने हसन कहा है, हसन दर्जे की रिवायत है। अगरचे इस हदीस की सनद में जो है वो
उजैया बिन अदी अलकिंदी रावी है जिसमें कलाम है, उजैया बिन अदी अलकिंदी इसमें कलाम है, लेकिन राजी यह है कि मुताबात और शवाहिद की बुनियाद पे हदीस हसन दर्जे की है और काबिले हुज्जत है। और इस हदीस से जम्हूर उलमा ने यह मसला अखज़ किया है कि वक्त से पहले किसी खास मसलत के पेशे नज़र, किसी खास मसलत के पेशे नज़र वक्त से पहले ज़कात निकाली जा सकती। ख़ास मसलत क्या हो सकती है? ख़ास मसलत यह है कि कोई आपका हमसाया, कोई आपका जानने वाला, कोई आपका करीबी जो है वो इंतहाई परेशानी में है और मुसीबत में है और उसको सख्त ज़रूरत है, और आप भी, आपकी भी मतलब हालत कुछ इस तरह की है कि आप पर सिर्फ ज़कात आपके पास है, इजाफी आप नहीं दे सकते, या आपके भी कुछ हालात हैं, तो इस सूरत के अंदर सिर्फ आपके पास ज़कात का ऑप्शन है। तो कुछ वक्त पहले अगर उसको ज़रूरत बढ़ गई है तो आप जो है वो ज़कात को पहले जो है वो निकाल सकते हैं आप ज़कात को, लेकिन ख़ास मसलत के पेश नज़र। क्योंकि हज़रत अब्बास ने जब अल्लाह के नबी से सवाल किया तो इसका मतलब उनका भी मामला को ख़ास था। फ़र्क खासा का मतलब रुख्सत तब होती है जब कोई उज़र हो, जब कोई उज़र हो या कोई ख़ास मसला हो, कोई ख़ास हालत हो, तो उस सूरत के अंदर होता है। लिहाजा बाद उलमा ने तो मुतलक निकालने की इजाज़त दी है, लेकिन राजी ये है जैसे कि जम्हूर उलमा का मौक़िफ़ है वो ये कि किसी ख़ास मसलत के पेश नज़र साल पूरा होने से पहले भी ज़कात जो है वो निकाली जा सकती है। ज़कात जो है वो निकाली जा सकती किसी ख़ास मसलत के, मसलन मसलत का हो सकती है, एक मसलत ये भी हो सकती है कोई बंदा कहता है जी मैं रमज़ान के अंदर निकालना चाहता हूँ, शवाल में मेरा साल पूरा हो रहा है लेकिन मैं रमज़ान में निकालना चाहता हूँ ताकि अजर ज़्यादा मिल जाए, या एक बंदा जो है वो रजब के अंदर मसलन शाबान के अंदर जो है वो उसकी साल पूरा हो रहा है लेकिन वो थोड़ा लेट करना चाहता है कि मैं रमज़ान के अंदर निकालना चाहता हूँ तो रमज़ान में निकाल लूँ, तो ये कोई हर्ज नहीं है। कुछ वक्त के लिए तकदीम व तखीर जो है वो किसी ख़ास मसलत और उज़र के सबब जो है वो हो सकती है, यही इस हदीस से मसला अखज़ हो रहा है, जिस वजह से यहाँ मुसन्निफ़ ने इस हदीस को जो है वो जिक्र किया है और हमने कहा कि हदीस इंशाल्लाह हसन दर्जे की है। इसके बाद हजरत जाबिर की हदीस हम पढ़ चुके हैं, इसके अंदर जो है वो जिक्र किया गया है कि दानों पर कितनी ज़कात है और उशर कितना है, ये तफसील से हम हदीस पढ़ चुके हैं, लिहाजा इसको दोबारा यहाँ हम पढ़ने की और इसकी वजाहत करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जो है वो हजरत सालिम बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये रिवायत करते हैं, ये ताबी हैं, सालिम सिकात ताबीन में से हैं और ये हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हैं। सालिम अपने बाप अब्दुल्ला बिन उमर से बयान करते हैं और ये हदीस भी हम पढ़ चुके हैं, ये हदीस भी हम पढ़ चुके हैं कि जिनको आसमान की बारिश से शराब किया जाए या चश्मों से अवकान आखरी यानी या फिर नमी से बजाते खुद वो ज़मीन से अपनी रतूबत ले लेता हो तो इस पर जो है वो उशर है, और जिसको खींच कर पानी मेहनत करके पिलाया जाए उस पर निस्फ उशर है। ये मसला भी हम पढ़ चुके हैं बमा हदीस, ज़्यादा इसको जो है वो दोबारा पढ़ने की वजाहत करने की इसकी ज़रूरत जो है वो नहीं है। यहाँ नीचे इसके अंदर कुछ अल्फाज का इजाफा है और वो ये है कि रवाहुल बुखारी वाली अबी दाऊद और अबू दाऊद के हैं, औकान बअलन अलउशरू, औकान बअलन अलउशरू यानी अलउशर की जगह जो है वो बाल का लफज बोला गया है, और अलउशर की जगह जो है वो बाल का लफज इसकी जगह पर इस्तेमाल हुआ है। मुराद दरख्त और खेती वगैरह है, मुराद दरख्त और खेती वगैरह है, औकान बालन या मतलब दरख्त या खेती वगैरह हो तो उस पर भी उशर है, उस पर जो है वो उशर है, यानी जिसको आसमान से पिलाया जाए पानी और वो खेती हो गल्ला वगैरह जिसे हैं उस पर भी उशर है। वफीमा सुकी अब सवानी और जिसको जो है वो पिलाया जाए, ये सानियत उनकी जमा है, सवानी सानियत उनकी जमा है, और यहाँ मुराद जो है वो खेती को ऊँटों के जरिए या गाय के जरिए या बैल के जरिए जिसको पानी से शराब किया जाए खींच कर, वो यहाँ मुराद है, यानी डोल वगैरह जो होते हैं ना सवानी, मतलब जो वो कुएं के ऊपर चलते हैं गोल लगे होते हैं डोल, मुराद उनके जरिए खींच कर मुराद साफ जाने के सवानी चलते हैं, तो ये ऊँटों के साथ चलते हैं, बैलों के साथ चलते हैं या फिर दीगर कुछ जानवर लोग इस्तेमाल करते थे कदीम जमाने के अंदर, कुएं के अंदर जो डोल लगे होते थे लोहे के, उनको मुझे अभी याद नहीं कि उनको मतलब हमारे यहाँ क्या बोलते हैं, डल मुझे यहाँ तक याद है, डल उसको बोलते हैं, कहते हैं डलें चल रही हैं उसको डल बोलते हैं, पता नहीं अब उसको और इलाके में बाकी इलाकों में क्या कहते हैं, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है कि हम मतलब हमारे पंजाब के अंदर ज्यादातर इलाकों में डल उसके लिए लफज बोला जाता है, डलें चल रही हैं। तो बहरहाल वो जो डोल चलते हैं उनको साफ जरे के बैलों के जरिए और जो है वो जानवरों के जरिए चलाया जाता है, अभी नफ़ी या फिर उमूमी मतलब के खींच कर, नफ़ कहते हैं खींचने को,
खींचना की चीज को निस्फ उशर, इस पे आधा उशर है, इस पे जो है निस्फ उशर यानी आधा उशर है। तो सानिया के लिए दो इसके लिए इतलाकात हैं। बाज कहते हैं इससे मुराद वो ऊंट और वो जानवर हैं जो खींचते हैं, और बाद इससे मुराद वो डोल लेते हैं जो डोल उसके इर्द गिर्द जो है वो चलते हैं। तो दोनों मुराद वो ले लें मुराद या वो मुराद ले लें, एक ही बात है। वो डोल भी तब चलते हैं जब उसको उस पर बैल वगैरह या ऊंट वगैरह चलता है, और अगर ऊंट मुराद लिए जाए तो वो भी ठीक है क्योंकि डोलों को चलाने वाले वही हैं। तो दोनों मानों के अंदर कोई आपस में तारुज और इख्तिलाफ नहीं है। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, वो हज़रत मुआद बिन और मुआद बिन जबल से फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने उन दोनों को फरमाया, ला ताखुदा फी सदकाती इल्ला मिन हाज़िल असनाफिल अरबा, ना तुम ज़कात में लेना मगर इन चार चीज़ों, इन चार चीज़ों में से। ये हदीस हम पढ़ चुके हैं, इसके अंदर हमने कहा कि ज़कात क्या सिर्फ इन चार चीज़ों पर है या इसके अलावा भी है, और ये इख्तिलाफ और ये सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। वली दार कुतनी और दार कुतनी के हज़रत मुआद बिन जबल से उन्होंने कहा, फअम्मल किताउ वल बतीखु, बस रहा रही ककड़ियाँ और वल बतीख और जो तरबूज है, वल रुमान और जो अनार है, वल कसब और गन्ना, तो फरमाया फ़कद अफा अन्हु रसूलुल्लाह, इससे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दरगुजर किया है, यानी इस पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो है वो ज़कात नहीं डाली। लेकिन इस हदीस की सनद में कलाम है, ये जो दूसरी हदीस है ना हज़रत मुआद बिन जबल की, जिसके अंदर ककड़ियों का जिक्र है, ककड़ियों का, तरबूज का, अनार का, गन्ने का, इस हदीस की सनद में कलाम है। इसमें इसहाक बिन याहिया रावी है, जिसको इमाम अहमद ने मुनकरुल हदीस कहा है, मुनकरुल हदीस, और इस तरह यह बिन यहया बिन मईन ने भी इस पे कलाम की है, और कई उलमा ने इस पे कलाम की है। तो ये जो रावी है या इसहाक बिन यहया, इसमें कलाम है, इसहाक बिन यहया जो है इस रावी में कलाम है। और इसी तरह एक और रावी अब्दुल्ला बिन नाफे, इसमें भी कलाम है, अब्दुल्ला बिन नाफे इसमें भी कलाम है, और इस तरह इसहाक बिन यहया, इन दोनों रावियों में कलाम है, जिस वजह से ये दूसरा हदीस का हिस्सा जो है वो ज़ईफ है। लेकिन हमने पढ़ा था कि फल वगैरह जो हैं इन पर ज़कात नहीं है, जैसे कि ये तरबूज हो गया, अनार हो गया, गन्ना वगैरह हो गया, इन पर नहीं, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर ये चीज़ें मौजूद थी। अहले ताइफ जो हैं उनके अनार होते थे, अंगूर होते थे, कई चीज़ें होती थी, उन पर अल्लाह के नबी ने ज़कात बयान नहीं की। अगर होती तो किसी सही हदीस के अंदर उसका जिक्र होता, अगरचे ये हदीस सही नहीं लेकिन मसला साबित है कि इन चीज़ों पर जो है वो ज़कात नहीं है। इसी तरह अगली हदीस जो है वो हज़रत साद बिन अबी हस्मा बयान करते हैं, ये हा के फतह के साथ और खा के सुकून के साथ है, साद बिन अबी हस्मा, इनके नाम इनके जो है वो बाप के नाम के बारे में इख्तिलाफ है, क्योंकि साहल तो नाम सही है लेकिन अबू हस्मा कौन है? बाज़ कहते हैं अब्दुल्ला बिन सायदा हैं, बाज़ कहते हैं आमिर बिन सायदा, अंसारी साहबी हैं। 3 हिजरी में इनकी विलादत हुई और नबी अलैहिस्सलाम की वफात के वक्त ये बहुत छोटे थे, तकरीबन 7 या कुछ महीने इनकी उम्र थी, 7 साल से कुछ माह इनकी उम्र थी, सिगार साहबा इकराम में से शुमार होते हैं, और मदीना में इनकी वफात हुई, मारूफ साहबी हैं, ये रिवायत जो है वो बयान करते हैं। दूसरी रिवायत के अंदर अत्ताब बिन उसैद हैं, जिसको आगे वाली हदीस को हम बयान करेंगे, अत्ताब बिन उसैद आगे वाली हदीस में, लेकिन पहले हम ये हदीस पढ़ लें। कहते हैं हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी ने हुक्म दिया, फरमाया इदा खरस तुम फखुदू, कि जब तुम तखमीना और अंदाजा लगाओ तो एक तिहाई जो है, फखुदू व दाउ व सुरुसा, फखुदू तो फरमाया तखमीना और अंदाजा लगाओ तो एक तिहाई छोड़ दिया करो, अगर तिहाई नहीं छोड़ सकते तो चौथाई जो है वो छोड़ दिया करो, फइल्लम तदाउ व सुलुसा, अगर तिहाई नहीं तो फदाउ रुबुअ रुबुअ, तो एक रुबो जो है वो छोड़ दिया करो। तो खरस का माना होता है अंदाजा लगाना, यानी जो फलों की ज़कात, ऊपर फल खड़े हुए हैं ना, ये खजूरें वगैरह, उनकी जो ज़कात है, खजूर पे चूंकि ज़कात है तो इस वजह से उसको अंदाजे के साथ वो देखते थे, ज़कात वसूल करने वाले का तजुर्बा होता था, वो देखता था कि ये कितना है, तो उसके अंदर एक अंदाज़ा लगा के फिर उसमें से कुछ हिस्सा छोड़ने का कहा गया, क्योंकि अंदाजे के अंदर कमी बेशी भी हो सकती है, तो उस कमी बेशी के अंदर एक सुलुस, या अगर सुलुस नहीं तो कम अज़ कम रुबो जो है उसके छोड़ने का हुक्म है, अगर सुलुस नहीं तो कम अज़ कम एक रुबो जो है उसको छोड़ने का हुक्म है। और ये पहली हदीस जो है वो सही है, और पहली हदीस जो है उसकी सनद जो है वो सही है। इसके बाद जो दूसरी हदीस है उस हदीस के अंदर कलाम है, कहते हैं कि अत्ताब बिन उसैद जो हैं आगे वाली हदीस, वो भी इसी मसले के ऊपर बयान की गई, इस वजह से दोनों हदीस को इकट्ठा पढ़ना चाहिए, पहले हम वो पढ़ लें। हजरत अत्ताब बिन उसैद बयान करते हैं, अत्ताब बिन उसैद इब्ने अबिल आइस, ये जो है वो बनू उमैया में से हैं, और ये फतेह मक्का के साल मुसलमान हुए, फतेह मक्का के मौका पर अल्लाह के नबी ने इनको मक्का का आमिल बनाया, और मक्का पर इनको अमीर भी बनाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, और बाद जंगों के अंदर भी इनको अमीर बनाया। और नबी अलैहिस्सलाम जब फौत हुए तो उस वक्त अल्लाह के नबी के ये आमिल थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के आमिल थे ज़कात वसूल करने के लिए।
उसके बाद आते अबू बकर सिद्दीक ने भी इनको बाकी रखा और इनकी वफात जो है वो 13 हिजरी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की वफात के साल ही इनकी वफात हुई। अबू बकर सिद्दीक की जिस साल वफात हुई उनके मुत्तसिल बाद या उनसे मुत्तसिल पहले कुछ इनकी वफात हुई रजी अल्लाह तआला अन्हु। बहरहाल ये फरमाते हैं अमरना रसूलुल्लाह अल्लाह के नबी ने हमें हुक्म दिया अन युखरसल इनबु के अंगूर जो हैं उनको उनका अंदाजा लगाया जाए कमा युखरसु नखलु जैसे खजूरों का अंदाजा लगाया जाता है वतुखदु ज़कातु ज़बीबन और उसकी ज़कात जब वो मुनक्का बन जाए किशमिश बन जाए तो तब वसूल की जाए। लेकिन ये हदीस सही नहीं जैसे हमने कहा इसमें इनकिता है, इस हदीस की सनद में इनकिता है क्योंकि सईद जो है उनका अताब से समा साबित नहीं, सईद बिन मुसैब का सहाबी अताब से समा साबित नहीं है, इस वजह से इसकी सनद में इनकिता है और इनकिता होने की वजह से ये हदीस जो है वो सही नहीं है। जब हदीस सही नहीं तो मसला भी साबित नहीं कि अंगूरों पर ज़कात नहीं है, अंगूरों पर ज़कात जो है वो नहीं है चूंकि हदीस ज़ईफ़ है और इस हदीस में कलाम है। लेकिन ये जो पहली हदीस है ना इसमें सिर्फ एहतियात की वजह से इतना हिस्सा छोड़ने का कहा गया, बाकी हिस्से पर ज़कात निकाल ली जाए लेकिन एक सुलुस या कम अज़ कम एक रुबो जो है वो छोड़ दिया जाए चूंकि अंदाजे के अंदर कमी बेशी हो सकती है, अंदाजे के अंदर कमी बेशी हो सकती है। और दूसरी बात यह कि जब खजूरें उतारी जाएंगी तो उतारने के बाद उतनी कमी वाकई हो जाएगी, उतनी कमी जब खजूरें आप उतारते हैं तो उतारने के बाद खुश्क होती हैं, उन्होंने ज़कात तो खुश्क की लेनी ना आकर, तो उस वक्त वो जितना अंदाजा लगाया था वो अंदाजे से कम भी हो सकती है। तो इस वजह से असल में होता ये था कि ज़कात लेने वाला एक दफ़ा चक्कर लगाता था वो लोगों के बाग के अंदर लोगों की बकरियां और सारी चीज़ें तो वो लिख कर सारी चीज़ें ले जाता था कि इसकी इतनी ज़कात बनती है इसकी इतनी ज़कात बनती है, बाद में जब वो उतारते थे वो अपनी ज़कात खुश्क होने के बाद ले जाके उसको जमा करवा देते थे या वो खुद आकर वहां से वसूल कर लेता था या वो खुद आकर वहां से वसूल कर, तो इस वजह से इतनी रुख्सत जो है वो रखी गई है। इसके बाद अमर बिन शुएब अभी जद्दी की रिवायत वही कि जेवर के ऊपर ज़कात है कि नहीं, मारूफ हदीस है कि एक औरत अल्लाह के नबी के पास आई और उसके पास उसकी बेटी थी इबनतुल्लाहा उनकी बेटी वफी यदि इबनतिहा मस्कतान उसके हाथ में दो कंगन थे सोने के पकाल लहा तो अल्लाह के नबी ने फरमाया तो उतनी ही ज़कात हादा क्या तुम इसकी ज़कात देती हो, कालत तो उसने कहा ला नहीं, काला आपने फरमाया ये सुर्रु की अय्युसव्विरकल्लाहु बिहिमा यौमल क़ियामति सिवारैनि मिन्नार कि आपको पसंद है कि अल्लाह आपको इन दो सोने के कंगनों के बदले में आग के दो कंगन पहना दे, फअलकत हुमा तो उसने उनको डाल दिया, फअलकत हुमा तो उसने उन दोनों को डाल दिया यानी अल्लाह के रसूल मैं इसको ज़कात में देती हूँ या सदके में देती हूँ। रवाहु थलाथतु व इस्नादुहु कवी इसे तीनों ने रिवायत किया है और इसकी सनद कवी और इमाम हाकिम ने हजरत आयशा की हदीस से इसको सही करार दिया और हजरत आयशा की हदीस के अंदर भी यही वाक्या मौजूद है और भी कई तो इसके मुताबात और शवाहिद मौजूद हैं, हदीस सही साबित है और इससे पता चलता है कि जेवर में ज़कात और ये मसला हम पढ़ चुके हैं। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से हदीस है फरमाती अन्ना काना तलबसु औदाहन मिन ज़हबिन हजरत उम्मे सलमा जो है रजी अल्लाह तआला अन्हा वो सोने का जेवर पहनती थी, औदा कहते हैं बालियां जो होती हैं उनको कहते हैं औदा, ये बालियों को कहते हैं वाहा ये वध असल उससे है इसकी जमा है वध, तो ये बालियों को कहते हैं जो औरतें का अपने जो डालती हैं कानों के अंदर, तो सोने की पहनती थी। फकाल रसूलुल्लाह अल्लाह के नबी ने फरमाया कंजुम हुआ क्या ये खजाना है, फकाला फरमाया इदा अदैती ज़कातहु इदा अदैती ज़कातहु फलैसा बिकंज़िन, हजरत उम्मे सलमा ने पूछा अल्लाह के रसूल से क्या ये खजाना है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब इसकी आप ज़कात देती रहो तो ये खजाने में शुमार नहीं। वो जो कुरान करीम के अंदर आता है ना अल्लज़ीन यकनिज़ून अज़हबा वल्फिद्दा वला युन्फिकूना फी सबीलिल्लाह फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम कि जो सोना और चांदी ज़खीरा करते हैं खजाना बना के रखते हैं और ज़कात नहीं देते उनको जो है वो दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दो कि उन्हें दर्दनाक अजाब होगा। तो इस आयत के नाजिल होने के बाद हज़रत उम्मे सलमा ने आकर अल्लाह के नबी से पूछा कि अल्लाह के रसूल ये बालियां जो मैं पहनती हूँ क्या ये भी खजाना है, ये भी इस वईद के अंदर है जो हदीस कुरान की आयत के अंदर वईद बयान हुई है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नहीं अगर आप इनकी ज़कात देती रहो तो इस पर जो है वो ये खजाने में शामिल नहीं। ये तमाम अहादीस हज़रत आयशा की हदीस हज़रत उम्मे सलमा की हदीस और जो पीछे हदीस हमने पढ़ी ये सारी अहादीस मिलाकर खुलासा ये निकलता है कि जेवर पर ज़कात है अगर वो निसाब को पहुँचता, अगर वो निसाब को पहुँचता हो तो उस पर ज़कात है, अगर निसाब को ना पहुँचता हो तो ये ज़कात इस पे नहीं है। हज़रत समूरा बिन जुंदुब बयान करते हैं फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम काना रसूल सल्लम या अमुरुना नुखरिज सदकता मिन अल्लज़ी नउद्दुहु लिल्बैत कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हमें हुक्म देते थे कि हम सदका निकालें उन चीज़ों से यानी उस सामान तजारत से जिसको हमने तजारत के लिए रखा हुआ है। और ये मसला हम पढ़ चुके हैं कि सामान तजारत पे जो है
वो ज़कात है, लेकिन जो सामान इस्तेमाल के लिए है उस पर ज़कात नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर रिकाज़ी अल-खुमुसु, और जो मादनियात होती हैं उन पर पाँचवा हिस्सा है, और जो मादनियात हैं उन पर पाँचवा हिस्सा ज़कात है, उन पर वो निसाब नहीं होगा जो दीगर ज़कात के अंदर है, क्योंकि मादनियात हैं और ये ज़मीनी दफीना है, दफीना नहीं, ये ख़जाना है जो अल्लाह ताला ने किसी के मुकद्दर में कर दिया है, तो उस पर पाँचवा हिस्सा निकाला जाएगा। और यह हदीस सही है। हज़रत अमर बिन शुएब नबी अन जद्दी ही रिवायत है, फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गन जिन वजदहू रजुलुन, उस खजाने के बारे में जो किसी आदमी ने ज़मीन से निकाला, तो आपने वजदहू रजुलुन फी खरीबतिन, फी खरीबतिन का मतलब ये है कि एक वीरान इलाके से, एक वीरान जगह से उसने निकाला, खराब जगह मतलब वीरान जो होती है। फरमाया इन वजदहू फी करियतिन मस्कूनतिन फारिफ, अगर तो किसी रिहायश पजीर बस्ती से आपने जो आबाद है उस बस्ती से आपने अगर निकाला है तो फिर इसका ऐलान करो। इन वजदतहू, अगर आपने इसे पाया है, फी करियतिन, एक ऐसी बस्ती से, मस्कूनतिन, जो आबाद है, फारिफू, तो इसका ऐलान करो, हो सकता है वहां किसी के बेचारे का हो। व इन वजदतहू फी करियतिन गैर मस्कूनतिन, और अगर आपने एक ऐसी बस्ती में इसको पाया है जहाँ लोग रहते नहीं, गैर आबाद है, फफी ही व फिर रिकाज़ी अल-खुमुस, तो इसमें जो आपने ये खजाना पाया है और रिकाज जो मादनियात हैं उनमें भी पांचवा हिस्सा है, तो फिर इसमें और जो मादनियात हैं दोनों में आपने दोनों हुक्म दोनों के बयान कर दिए, उसमें पांचवा हिस्सा है। इसे इब्ने माजा ने रिवायत किया है बिस्नादिन हसनिन, हसन दर्जे की सनद के साथ, हसन दर्जे की सनद के साथ इसे इब्ने माजा ने रिवायत किया है। और हदीस इंशाल्लाह हसन दर्जे की है, और हदीस जो है वो हसन दर्जे की है, अगरचे इसकी सनद में कलाम मौजूद है इसकी भी, लेकिन हदीस इंशाल्लाह हसन दर्जे की है, मुताबात और शवाहिद के साथ हसन दर्जे तक हदीस पहुंचती है, जैसे हाफिज़ इब्ने हजर ने इस पर हुक्म लगाया है। और इस हदीस से पता चलता है कि अगर किसी आबाद जगह से इंसान को खजाना मिलता है ज़मीन से, तो उसका ऐलान करेगा, और अगर गैर आबाद जगह से मिलता है तो फिर उसका ऐलान नहीं करेगा, फिर उसके अंदर जो है वो पाँचवा हिस्सा है। जैसे मादनियात के अंदर अगर किसी के कोई तेल की कान निकल आती है या कोई नमक की या कोई और उसकी ज़मीन में से, तो फिर उस पर पांचवा हिस्सा वो निकाले। हज़रत बिलाल बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने अख़ज़ा मिन अल-मआदिनी अल-क़बलियती अस-सदक़ा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो ये कबल जगह है, कबलिया एक जगह है, कबल जगह में वाक़े कानों से अल्लाह के नबी साहब ने ज़कात वसूल की, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, ये कबल जगह का नाम है, उस जगह से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो है वो ज़कात वसूल की। और ये हदीस की सनद जो है हज़रत बिलाल अबू अब्दुर्रहमान बिलाल बिन हारिस अल-मुज़नी अल-मदनी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ मुज़ैना के वफ़्त के साथ जो है ये 5 हिजरी में अल्लाह के नबी के पास आए और मुसलमान हुए, और इनकी वफ़ात 60 हिजरी में, 80 साल की उम्र में इनकी वफ़ात हुई। लेकिन ये हदीस, इसके मरफू और मुरसल होने में इख्तिलाफ़ है, इस हदीस के मरफू और मुरसल होने में इख्तिलाफ़ है, और राजे बात यह है कि यह हदीस जो है मौसूलन इसमें कलाम है, मौसूलन इसमें कलाम है, और सही बात यह कि हदीस ये मुरसल है, हदीस ये मुरसल है। और ये जो जगह है जिसका जिक्र यहाँ कबलिया जिक्र किया गया है, ये कबल जगह जो है कबलिया, ये समंदर के पास बहर अहमर जो है, बहर अहमर उसका एक इलाका है जिस पर ये ज़कात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने वसूल की है। लेकिन हमने कहा हदीस की सनद में कलाम है, मुरसल सही है, लेकिन मरफू अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से ये सही सनद के साथ साबित नहीं है। इसमें चंद हदीस हैं, 2-3 हदीस हैं ज़कात फितर में, टाइम हमारा ऊपर हो चुका है, लेकिन जल्दी से हम पढ़ लेते हैं। कुछ हदीस हमने पढ़ ली हैं, अब्दुल्ला बिन उमर की हमने ज़कातुल्फ़ितर के हवाले से जो हदीस है हमने अभी पढ़ी है, लिहाजा इसको हम नहीं दोहराएंगे। वाली इब्ने अदी और इब्ने अदी के यहाँ दारकुतनी और दारकुतनी के यहाँ बिस्नाद इन बाई बिन ज़ैद सनद के साथ है, फरमाया अग्नू हम अनि तवाफ़ी फ़ी हाज़ल यौम, ये है जिस हदीस की तरफ मैं इशारा कर रहा था कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो गुरबा हैं इनको दर बदर फिरने से कम अज़ कम ईद वाले दिन तो गनी कर दो, इनको ईद वाले दिन तो दर बदर फिरने से और बकारी बन के मांगने से कम अज़ कम गनी कर दो। इस हदीस की सनद में कलाम है, हदीस ये ज़ईफ़ है, ये हदीस के अल्फाज जो यहाँ नकल किए गए हैं ये ज़ईफ़ हैं, लेकिन माना इसका सही है, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दीगर हदीस के अंदर फरमाया कि मसाकीन के लिए खुराक का ज़रिया है, मसाकीन के लिए खुराक का ज़रिया है, तो हदीस की सनद ज़ईफ़ है, लेकिन मसला सही है, जिस वजह से ज़कात जो है उनको दी जाती है ताकि बेचारे ईद वाले दिन तो कम अज़ कम ये बकारी बन के लोगों से जाके मांगने के लिए ना दर बदर फिरते रहें। इसमें अबू माशर रावी है, अबू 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 माशर नजी अल-मदनी,
अबू माशर नजी अल मदनी रावी जो है वो ज़ईफ़ है। ये जो अबू इब्ने अदी और दार कुतनी ने रिवायत की है ना, अगनू हूँ अनि तवाफी, ये अगना युगनी से फेले अमर है अगनू हूँ, कि उनको दर बदर फिरने से कम अज कम जो है वो गनी कर दो ईद वाले दिन, कि हादल यौम इस ईद वाले दिन, इसमें कलाम है। तो इसकी मैंने अबू माशर रावी इसके अंदर है जिसमें कलाम है। हज़रत अबू सईद खुदरी की हदीस है, फरमाते हैं कुन्ना नूतिया फी ज़मनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह के नबी के ज़माने में दिया करते थे एक सा खुराक का, कोई भी खुराक आम है, औसा मिन तमरीन या खजूर का, औसा मिन शहरीन या जौ का, औसा मिन ज़बीबिन या मुनक्के का, किशमिश। मुत्तफ़क़ुन अलैह, ये बुखारी मुस्लिम का। फिर रिवायत और एक रिवायत में है औसा मिन नाक़ितिन या पनीर, पनीर जो है वो आपको पता है दूध से और ये दही से तैयार किया जाता है, या हम वो देते थे। वकाल अबू सईद, अबू सईद कहते हैं अम्मा अना फला अजाल उखरिजहू, तो मैं हमेशा ये निकालता रहूंगा, कमा कुंत उखरिजहू फी ज़मानी रसूलिल्लाह सल्लम, जैसे अल्लाह के नबी के ज़माने में निकाला करता था। वाली अबी दाऊद और अबू दाऊद में ला उखरिजहू अबदन इल्ला सान, मुकम्मल एक सा निकालूंगा। ये किस तरह इशारा है? हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये मौकफ़ था कि चूंकि शाम की गंदम जो है वो थोड़ी कीमती है और वो मदीना के जो गंदम वहाँ मौजूद थी उसके मुकाबले में वो महंगी है, लिहाजा तुम आधा सा दे दिया करो, तुम एक साह के मुकाबले में आधा साह दे दिया करो, ये उस महंगी गंदम जो है आला क्वालिटी की उसके बराबर है, यानी वो आधा साह दोगे तो ये जो थोड़ी लो क्वालिटी की उसके बराबर हो जाए। उनका एक मौकफ था, हज़रत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि मैं तो अल्लाह की कसम जो नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर पूरा साह निकालता था, मैं तो वही निकालूंगा, तुम्हारी राय को नहीं लूंगा, तुम्हारी राय को कबूल नहीं करूंगा। उन्होंने हज़रत मुआविया पर ये गोया कि एक उनके मौकफ पर रद्द किया है कि मैं नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक साह देता था, जो भी गंदम होगी मैं एक साह ही दूंगा, ये नहीं कि ये महंगी आला क्वालिटी की तो मैं उसको आफ कर लूँ और उसको मैं, ये उनका एक ज़ाती मौकफ था हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान का, उस पर सहाबा ने उनकी मुआफ़क़त नहीं की। उनका एक इज्तिहाद था, उन्होंने राय दी थी जब मदीना में आए थे मदीना में मस्जिद नबी की ज़ियारत के लिए और लोगों को मुलाकात करने के लिए, तो उस वक्त उन्होंने ये फतवा दिया था, लेकिन हज़रत अबू सईद खुदरी ने उनका रद्द किया था। उन्होंने कहा कि मैं नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर जैसे एक साह निकालता था ऐसे ही निकालूंगा। अब्दुल्ला बिन अब्बास की हमने हदीस अभी पढ़ी है कि ये जो ज़कात फितर है इसको रोज़ेदार के लिए अगर उससे कोई लगव बात हो जाती है या बेहुदा कोई फाश गोई हो जाती तो उससे लिए कफारा है और मसाकीन के लिए खुराक है। जिसने फमन अद्दाह कबल सलाती, जिसने नमाज से पहले दे दिया, फैया ज़कात और मकबूला, तो ये मकबूल ज़कात है, यानी ज़कात फितर। फमन अद्दाह बाद सलाती, ये अल्फाज इज़ाफ़ी जो हमने नहीं पढ़े थे, फमन अद्दाह बाद सलाती, जिसने बाद नमाज के अदा किया, फैया सदक़त मिन सदक़ात, आम सदका शुमार होगा लेकिन ज़कात फितर अदा नहीं होगी। हदीस ये सही है। इसके साथ ही हमारा मौजू कम्प्लीट हुआ, ज़कात की हदीस और इस तरह सदका फितर की हदीस। इंशाल्लाह आगे नफली सदक़ात जो हैं उनके हवाले से मसाइल और दीगर इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। वल्लाहु ताला आलम व अक्कम, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। कोई सवाल इस हवाले से आपके पास तो आप कर सकते हैं, और जो सोना चाहते हैं वो सो जाएं और जो जाना चाहते हैं वो जाएं, जिनके पास सवाल है वो सवाल कर लें, चाहे काफ़ी पिए जो मर्जी करें। वल्लाहु ताला आलम। जी इसके साथ ही हम ख़त्म करते हैं क्लास। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।